interpretation of middle zone as well from the G. It's a lower zone letter. So whatever we have taught in terms of the middle lower zone, you're supposed to analyze that. You know, this middle zone is because it's a G, and the middle zone is now connected with the lower zone. You will analyze the lower zone. Okay. So even if the circle of the G upper circle, so middle zone one circle, is not closed, that will also not be considered in the analysis. Yeah, right now it will not. It will only be what we are taught, what we are explained in the video, that which you are supposed to focus right now. Sure. Okay. Right. Thank you. Yeah. Okay. Now, yeah, Sharmila, what is the question? Yes, sir. Sharmila, please go ahead. Yeah. I wanted to know that the lower zone should be twice, at least 2 to 3 times of the upper zone or middle zone. Which zone? It should be middle zone always, because middle zone is the present. So it should be 2 or 3 times the middle zone. Yeah, it depends, but it depends on what kind of work you do, what kind of environment you have, what kind of upbringing you have, all those things, what kind of requirement you have, what is your requirement. It depends on that. Okay. Yeah. Ideal condition is not, nothing is ideal. Everything is circumstantial. So let's study the zones from the samples which we have already. Okay. Thank you. Yeah. Great. Thank you. Good evening, sir. Yeah. Good evening. Yes, Anjali, any questions? No, sir. Actually, I missed some because there was urgent call, so I missed that part. I will check on online. Okay. So, can you just, all of you, Anjali, please keep yourself on mute if you are not speaking. Thank you. Okay, so let's start with this sample. We will pick a random sample. This is Kunal, are you there? Any random samples? Or you guys can, you know, send the samples right now as well. Yeah, this is good. Ishan, are you there right now? Yes, sir, I'm here. Who is this, Kunal or Ishan? Ishan? No, Ishan, sir. Your sound, your voice is different today. Okay, sir. Okay. So all of you, this is the sample in front of you. And if you have to observe, what do you see in this sample? If you are to talk about zones, what do you see? All of you who have studied zones, what do you see? Kya dikh raha hai aapko? Kya pata chal raha hai? Middle zone or lower zone? Only one person needs to talk, okay? They need to tell their name and then their... Sir, your voice is not coming. No, my voice is audible because so many people are able to answer, right? Is it very low or is it okay, the voice? It's okay, sir. Voice is okay? Yeah. Great, audible, no? Thank you. Okay, so I'm not reading comments, okay? I will disable the comments as well because it's difficult for me to manage the comments right now. And please keep yourself mute. Anjali, you are on mute. Always, the moment you are not speaking, keep yourself on mute. Okay, so anyone, please tell your name and give us the reading so that we will be able to teach what exactly is happening over you. Sir, Raju Shah. Yeah, Raju. It's middle zone handwriting. Okay. So Raju is saying middle zone writing. Anyone else? Sir, it's a dominant, Gaurav Sood, it's a middle zone dominant writing, but then lower zone is also pretty much, visible and it's quite sound there.
And though higher zone, I mean, the upper zone is not that prominent, but still it is there. Whatever needed is there. To say that the person is intelligent enough to take care of the required task completed. As well as there are some lower zone letters which are not coming back to the middle zones at various places. Like Y has a variation. Y sometimes making a loop with a claw. I think it's a claw. No, when we are reducing the thickness of the pen, it's a stroke kind of stroke. And sometimes it is making a hook in the lower zone only, not coming back to the middle zone. Okay, so I would request all of you to just stick to the zones and speak about zones. Okay, thank you, Gaurav. Anyone else has some kind of, what do you see? What is your judgment about zones? We are not asking you to analyze right now. We are asking you to identify. We want you to first teach how to identify the traits and then how to analyze it. So how to analyze, how to identify. Yeah, anyone else wants to try? Sir, lower zone active. Who is this? Sir, Kavita Basari. Yeah, Kavita. Sir, right. Lower zone is active and middle, upper zone is there, but somewhat not that high. And middle zone sometimes clear and sometimes it is not that clear. Like it exaggerates, matlab thoda sa bada ho jata hai kahin aur kahin thoda chota ho jata, middle zone. Okay, great. Thank you. Thank you, Kavita. Good observation. Anyone else? Hello. Yeah, who is this? Yeah, Jeetesh, sir. I think like have, love, and bank. The upper zone is not very prominent. Okay. Mm-hmm. What about other zones? What is your reading about other zones? Lower sir, left is there. And upper. Sir, only left one and person at a time. Please don't interfere. The GT is speaking right now. Yeah. Yeah, middle zone like AM is quite visible. Okay. Okay. And the lower zone in some places, it's quite visible again. Okay, fine, fine. So we are not getting any kind of clear winner as per you all. Sir, can I speak? Yeah, everyone can speak and announce your name and please tell. Who is this? Okay. Sir, basically, upper zone and left margin is not enough. Okay, basically, we are talking about only zones right now. Please stick to the zones. We want to learn zones today. So, what do we see about zones? Sir, I missed the earlier one, so I should be quiet. Sir, why is segmented somewhere? Please announce your name. Sir, Kavita Basari here. Yeah, Kavita. Y में वो आपने क्या बोला था ना, गैप हो रही है, पूरा लूप नहीं बन रहा, कहीं कहीं गैप हो रहा है, जैसे कि मैंने इसमें देखा बॉडी एंड माइंड राइट. या वन सेक, नाउ जस्ट टेक अ जजमेंट, व्हाट इज हैपनिंग. ओके, इन द हैंडराइटिंग ऑल ऑफ यू सी नाउ क्लियरली व्हिच जोन इज डोमिनेंट. ओनली आंसर दिस क्वेश्चन, व्हिच जोन इज डोमिनेंट अकॉर्डिंग टू यू गाइस. In this handwriting, which zone is dominant? The right side and lower part. Okay. Anybody else who has studied these things? And please, if you have not studied. A middle zone. Sir, I'm Neetu. This is middle zone is dominant here. Neetu saying middle zone. Okay. Anyone else? Sir, I think the lower zone is more dominant here. Perfect. This is Manchi. I'm so proud of you. Very nice. Very good. So how we are going to take a judgment about this, that which zone is dominant? Okay. Now understanding, whenever you have something written, let's assume I am writing like this, you know. Okay. So what is happening? If you see the zone, this is the lower zone. Okay. Now this zone, you just measure this zone compared to the other zones. What other zones are there? You have middle zone, you have upper zone in this writing. So every time you see, the middle zone is almost three times of the lower zone is the three times of the middle zone. Am I right or wrong? Yes.
Yeah. So because of this, is three times of the middle zone, and upper zone is almost non-existential. You know, it's like there is no upper zone at all. Like if you see the love, if you compare this love, the way the love has been written is like this. So now if the middle zone is A, the upper zone is A multiplied by, A will be what? 1.1A. If the middle zone size is A, then the upper zone size, this size, upper zone, it will be approximately how much? A 1.1A. So this is not quite the upper zone. It's like the person is having only comfortable kind of upper zone, wherein he has knowledge till survival. He doesn't have the full knowledge of the things, but he has a knowledge of how to survive. Okay, so this particular handwriting is dominant in terms of the lower zone. So this person is more of a executioner. This person is executor. This person will execute a lot of things. So a lot of things in his life, what will he do? He will just jump on, he will take action. So this person is action oriented. His body will work more. He will, bodily he will work more. So not much of planning, but a lot of execution will be there. Ishan, this is a very old sample of yours, but can you just, give us the glimpse if you are there and listening right now. So what exactly you used to do when we say that you were action oriented person? Can you just switch on your camera as well so that people will see you? Yes, sir. At that time, what I used to do, जब आप पढ़ा रहे थे तो लाइक सैंपल्स इकट्ठे करना और जैसे जैसे आपने बोला वो सारी चीजें किसी से बात करना रिगार्डिंग दैट एवरीथिंग करेक्ट. सो दिस काइंड ऑफ पीपल आर एग्जीक्यूशनर्स. दे एग्जीक्यूट, दे प्लान लिटिल बट दे एग्जीक्यूट मोर. ओके, वी विल गो टू नेक्स्ट सैंपल टू जस्ट टू हैव दिस अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस जोन्स मोर. Okay, this person will not be there, I guess. So we will go to the latest samples. Let me see if I can get latest sample as well. And okay, I will also allow you guys to send samples. I thought because there were a lot of messages, and I thought the message of the you guys are also allowed to send samples in this group now. In the group, whatever you also say. Okay, one second. Okay, now you all can send the message in the group if at all you want to discuss some kind of handwriting sample. Okay, just to understand what is the right, correct kind of margin or something like that. Okay, these are very old samples that we have got. Okay, Rajul has sent just now. Send us a proper handwriting sample. It has to be written on the blank paper, else we will not do the analysis of it. Okay, now this is one sample we have got. So all of you, once again, the question is the same: which zone is dominant according to you? Which zone is dominant? Yeah, anyone please try at least to answer. Yeah, Gauruji. It's a dominant middle zone writing, sir, for me. Okay, Gauruji ka kehna hai ki dominant middle zone handwriting hai. Okay, aur kisi ko kuch kehna hai? Sir, I think it is dominant. Top zone. Upper zone dominant, sir. Dominant upper zone. Sir, Neetu here, I feel it's upper zone dominant. Neetu ji ka kehna hai, upper zone dominant hai. Okay. Anyone else has any other different kind of view? Sir, ek baat to hai ki middle zone. Yeah. Neetu ji ka kehna. Who is that? Sir, upper zone with middle zone. Upper zone is with middle zone. Ek baat to hai, yahan pe lower zone dominant nahi hai. Sabko samajh mein aa raha hai ye cheez? इसमें जो लोअर जोन है
वो डोमिनेंट नहीं है, बार बार जो लोअर जोन उनका जा रहा है वो बहुत नीचे नहीं जा रहा है, ठीक है। सो लोअर जोन इज नॉट डोमिनेंट, मतलब ये एक्शन किस तरह के लेंगे, जब कंफर्ट रहेगा तब एक्शन ज्यादा लेंगे। इनका शरीर का जो एक्शन है, शारीरिक जो एक्शन है, मूवमेंट जो है वो कब होंगे ज्यादा, व्हेन दिस पर्सन इज कंफर्टेबल, ठीक है। अभी इनका जो जोन है ना उसमें मिडल जोन और अपर जोन, ये दोनों जोन जो है वो इक्वल है, नो जोन इज डोमिनेंट। तो ये कैसे डिसाइड होता है, यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे जब आप यहाँ पे जब आप देखते हो इनका जो एच है वो एच जो है ना, जो एच है वो ऑलमोस्ट इक्वल टू दी मिडल जोन है। मतलब अगर मैं इनका शूट लिखता हूँ यहाँ पे, है ना, यू जस्ट ऑब्जर्व व्हाट आई एम ट्राइंग टू ड्रॉ इट ओवर हियर, यहाँ पे मैं इनका अगर मैं शूट यहाँ पे लिखता हूँ तो किस तरह के जा रहा है, थोड़ा सा इनका थोड़ा सा मुड़ी में वो देखो, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तो अगर मैं ये लिख रहा हूं तो ये अगर मैं इसका इसको अगर मैं ए बोलता हूँ, इसकी हाइट को, द हाइट ऑफ मिडल जोन, इफ आई कैलकुलेट द हाइट ऑफ मिडल जोन एज ए, है ना, तो यहाँ पे अगर मैं इसका हाइट मिडल जोन का जो हाइट है उसको अगर ए कंसिडर करता हूं तो इसका ऊपर का भी हाइट है वो ए हो जाएगा, ये भी ए और ये भी ए, है ना। सो द एंटायर लेंथ ऑफ द एंटायर लेंथ ऑफ द एल विल बी ट्वाइस ऑफ ए, इट मीन्स दैट दिस पर्सन इज इंटेलिजेंट, आर गेटिंग इट, समझ रहा है सबको, ये दिखा सबको, सो इट इज अ काइंड ऑफ इंटेलिजेंट। So now, what will you say to this person? अभी देखो इसमें कॉम्बिनेशन कैसे बैठता है। अगर किसी का मिडल जोन और अपर जोन इक्वल है तो इन लोगों को पढ़ना अच्छा लगता है और जो पढ़ते उसके बारे में बात करना बहुत अच्छा लगता है। पढ़ना भी अच्छा लगता है और जो पढ़ते उसके बारे में बात करना, जो सोचते उसके बारे में बताना। सो दिस पीपल आर हेवी टॉकर अबाउट द सब्जेक्ट विच दे लाइक। राजू जी, कैन यू जस्ट कन्फर्म? बाकी किसी को कुछ प्रेडिक्शन करने की इच्छा है? जस्ट ट्राई आउट, आप करो, लॉजिक गलत रहेगा सही रहेगा तो वी विल डिस्कस अगेन, यू नो, आई वांट यू टू लर्न दिस। आपको एनालिसिस आना चाहिए, आपको एनालिसिस समझना चाहिए, तो 2-3 पीपल प्लीज ट्राई आउट सो दैट यू नो वी विल लर्न अलॉन्ग द वे। सर प्लीज कैन यू रिपीट? ओके शर्मिला जी, देखो इनका जो अपर जोन है, देखिए जैसे अभी यहाँ पे एल है, एल का हाइट ये ट्वाइस द हाइट ऑफ मिडल जोन है, ठीक है, एल का हाइट, बी का हाइट, तो इसका मतलब क्या होता है कि मिडल जोन और अपर जोन, जैसे यहाँ पे शूट दिख रहा है ना आपको, तो मिडल जोन और अपर जोन जो है वो क्या हो गया, इक्वल हो गया। हाँ। तो इनका जो प्रिफरेंस है वो बातें करने के लिए और पढ़ने के लिए इक्वल है, तो क्या होता है जो पढ़ते उनके बारे में बात करते हैं। okay. Okay, so these people will be more it's like they want to speak about what they read, what they talk, what they think, jo sochte unke bare mein baat karna, jo padhte unke bare mein baat karna unko bada acha lage। Okay, is tarah se aap kya yaar bilne iske is tarah se aap aise koi try karo 2-3 analysis, so hum log ye sam we will understand ki aapka sahi ja raha hai nahi ja raha hai, to aapko correct karenge, aapko sochne ka tarika jo hai hum log usme acha kar denge is moment। So last ki सर कविता बसा रही है, लास्ट की 3-4 लाइन कन्वेक्स जा रही है, मतलब ऊपर से राउंड होके नीचे। कविता कविता, हाँ, I want to just analyze the middle, upper zone, middle zone right now, okay? जो ये okay, sorry sir. Okay, okay. You will be focused, no? Guys, don't speak anything else. Just be focused about zones now, okay? Okay, okay. About zones. Okay. Do the analysis. What will you say to this person from observing the zones? क्या बोलोगे इनको आप? Yes, Kavita, yeah, anyone else, please? What will you say to this person whose zones are like this? Sir, middle zone hai to khana peena acha lagega and they live in the moment. Okay, middle zone acha hai, sirf middle zone nahi hai, middle zone acha hai, upper zone mein hai, to isme inka kya karenge, inko bolenge ki they अभी इनका देखो इनका मिडिल जोन का क्या प्रॉब्लम है, आपको क्या दिखता है इनके मिडिल जोन में, व्हाट इज हैपनिंग इन द मिडिल जोन, क्या दिख रहा है, कौन बताएगा क्या क्या हो रहा है मिडिल जोन में, पक्का क्या हो रहा है,
मल्टी है, मतलब बहुत चेंज हो रहा है साइज. हाँ मिडिल जोन क्या हो रहा है, छोटा बड़ा हो रहा है, साइज छोटा बड़ा हो रहा है. बहुत अच्छा नीतू, यू आर वेरी नाइस, गुड ऑब्जर्वेशन. अभी देखो छोटा बड़ा हो रहा है. कौन है, प्रज्ञा है क्या? यस सर, स्पेस भी जो है, दैट इज व्हाई आई हैड सो मेनी पीपल. अभी 48 हो गए ऑलरेडी, देयर आर मोर देन 48 पीपल. सो नाउ अगर छोटा बड़ा हो रहा है, इसका क्या एनालिसिस है फिर? मिडिल जोन देखो, सब लोग समझ रहे हैं, देखो कहीं पे छोटा है कहीं पे बड़ा है. आर यू गेटिंग, आर यू गाइस गेटिंग इट और नॉट? कहीं पे देखो, यहाँ पे एज ए का साइज देखो, यहाँ सेटिस्फेक्शन में ए का साइज कंसिस्टेंट है कि अलग है? ए का साइज कंसिस्टेंट है कि अलग है? अलग है, अलग है, डिफरेंट डिफरेंट है सर. यस, तो इसका मीनिंग क्या हो गया, किस तरह का मिडिल जोन नहीं है सर? कंफ्यूज्ड. नहीं नहीं, इसका नाम क्या है, इस मिडिल जोन का नाम क्या होता है, इसका मिडिल जोन का व्हाट टाइप ऑफ मिडिल जोन इट इज? दिस इज Inconsistent middle zone. तो अगर किसी का middle zone inconsistent होता है, तो उसका analysis क्या होता है? Sir, confused. Moody type of person. Moody type of person. नहीं, ये analysis नहीं है उसका. Middle zone क्या दर्शाता है? Middle zone क्या दर्शाता है? Present state. उसने बचपन में उसकी इच्छाएं पूरी भी नहीं हुई. मिडिल जोन क्या दर्शाता है, मतलब जब इनकंसिस्टेंट मिडिल जोन की हम बात करते हैं तो व्हाट इज मिडिल जोन? कम्युनिकेशन. ओके जी, द प्रेजेंटेशन सर. डे टू डे रूटीन. अगर इनकंसिस्टेंट मिडिल जोन है तो सबसे पहला जो चीज आपने हाईलाइट करना चाहिए वो कौन सा है सर? कहना है या ऑफ कोर्स सर अबाउट द इमोशनल सेल्फ, द डे टू डे नीड्स, द शेल्टर. नहीं नहीं नहीं, द ओनली वन थिंग व्हिच इनकंसिस्टेंट मिडिल जोन इज हाईलाइटिंग ऑल द टाइम, वन थिंग व्हिच इज व्हिच हैज द मैक्सिमम इंपैक्ट अबाउट विद द इनकंसिस्टेंट मिडिल जोन, व्हाट इज दैट? चेंजिंग थॉट्स. हां, changing thoughts always. Changing thoughts. Confidence. Okay. It shows good. Somebody said something before that. Confidence. Yes. Correct. So shaky confidence. Inconsistent middle zone is shaky confidence. This person at times feel confident, at times he doesn't feel confident. Understand? Rajul, if you can just explain what exactly happened. Yes, very true. Yeah, thank you. So, क्या होता है आपके मन में, कैसे विचार आते हैं, मतलब जब आप बात करते हो, खड़े होकर बात करते हो, कहीं पे जाते हो, तो what kind of thoughts come into your mind? Sir, actually, जो आपने पहले भी बोला, मतलब when I am in my comfort zone or I am comfortable with the people, then I am confident enough. Otherwise, I am not that confident. It's like that. तो इनका क्या हो जाता है, इनका confidence अगर middle zone अगर कम जाता होता है, तो सबसे पहली जिस चीज जो होती है होता है इनकंसिस्टेंट सी दिस कॉन्फिडेंस, शेकी कॉन्फिडेंस, इनका कॉन्फिडेंस है ना कम ज्यादा हो जाता है. ठीक है, तो ये था मिडिल जोन इनकंसिस्टेंट के बारे में. अभी क्या होता है, अभी अगर इनका मिडिल जोन अच्छा है क्योंकि दिख रहा है, रीडेबल है, इसका मतलब इनके खाने पीने पे तो ध्यान है, लेकिन इनकंसिस्टेंट की वजह से क्या हो जाता है, कभी ध्यान रहता है कभी नहीं रहता है. तो कभी कभी ये ना अचानक से ये बोल देगी कि नहीं मुझको यही चाहिए खाने के लिए, बहुत मजे से चाव से खाएगी, और कभी कभी शी विल नॉट केयर कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है, ये अच्छा है या बुरा है. इट्स शी इज ओके विद, एट टाइम शी इज ओके विद द फूड, एट टाइम शी इज वेरी पर्टिकुलर अबाउट द फूड, राइट? ट्रू सर. ओके, तो ये इनकंसिस्टेंट मिडिल जोन का दूसरा तरीका है, दूसरा ये है इसमें. ठीक है, तो मिडिल जोन हो गया. अपर जोन के बारे में अभी देखो, she will also, now middle zone अच्छा है, upper zone अच्छा है, so she will also read about how to present, how to talk, how to do makeup, you know, all those things which will help her to be in the present, you know, वो चीजों के बारे में भी पढ़ना लिखना होगा. राजू पढ़ते हो आप, ज्ञान बटोरते हो इस सब चीजों के बारे में, राजू? Yes, all points are so true. Okay, great. थैंक यू. सो ये हो गया मिडिल जोन, इनकंसिस्टेंट मिडिल जोन और मिडिल जोन
in combination with the equal upper zone, है ना? Middle zone, अगर middle zone और upper zone दोनों का combination में handwriting कैसे रहेगा और उसका analysis कैसे होगा? किसी कुछ doubt इसमें? Please go ahead if you have any. Else we will consider the next topic, next subject. Sir, जो letter spacing है वो भी vary कर रही है in the middle zone. Right now, we will not combine it. Only thing okay. is, है ना? वो क्या होता है कॉम्बिनेशन करेंगे तो फिर इट विल एवरी विल बी हेवायर हो जाएगा 50 हो गए तो वी विल जस्ट फोकस ऑन दिस पार्ट ठीक है ग्रेट तो जोन का सबको क्लियर हो गया किसी को कुछ डाउट ये पर्टिकुलर हैंडराइटिंग में एनीवन एनीवन एल्स ऐसे हैंडराइटिंग होते हैं जैसे मेरे ही है बट यू आर ऑन म्यूट राजू यू आर ऑन म्यूट वी शुड आस्क द पर्सन टू एक्टिवेट देयर लोअर जोन आल्सो नहीं नहीं ऐसा नहीं होता राजू क्या होता है ना हर एक का लाइफ अलग होता है समझो अगर ये अकाउंटेंट है या फिर ये यही है क्या बोलते उसको अगर ये एस्ट्रोलॉजर है फॉर द मैटर आपने लिखा है इसके लिए तो अच्छा है ना इसको तो वैसे ही कहीं जाने की जरूरत नहीं फिर लोग ही इसके पास आएंगे ये तो बोल देंगे यार तुमको आना है तो आओ नहीं तो फिर मैं तो नहीं आने वाला हूँ आपको ना इट्स लाइक इट डिपेंड्स ऑन द काइंड ऑफ वर्क दैट पर्सन इज इनटू बट प्रॉब्लम इज दिस पर्सन विल नॉट टेक मेनी एक्शन देयर जाएगा नहीं एक्शन भी नहीं लेगा ठीक है ओके तो व्हिच इज दिस मंथ अपर जोन अच्छा रहेगा तो इट विल बी मोर ऑफ ओके मोर ऑफ आइडियाज एंड मोर ऑफ आइडियाज हां अपर जोन अच्छा रहेगा तो आदमी को चलो इसमें करते ना आएगा कर लेते इसमें आएगा ओके विजन एंड ऑल ये किसका सैंपल है ये मेरे फ्रेंड का सैंपल है वेरी नाइस थैंक यू वेरी मच ओके गुड नाउ कौन सा जोन डोमिनेंट है इस हैंडराइटिंग में व्हिच जोन इज डोमिनेंट लोअर जोन सर यस अमीन जी बोलिए लोअर जोन विद मिडिल लोअर जोन डोमिनेंट है ओके एनीवन मिडिल जोन हु इज दैट मिडिल जोन अपर जोन विद लोअर जोन विद मिडिल जोन ओके एनीवन एल्स देखो अपने पास इतने सारे लोग हैं 50 के आसपास के लोग हैं अभी व्हाई अदर पीपल आर नॉट कमेंटिंग आप लोगों को नहीं समझ रहा है मिडिल जोन सर लोअर जोन द लोअर जोन इज नॉट शोइंग एनी लूप्स लाइक वेरी फ्यू लूप्स ओनली लाइक स्ट्रेट लाइंस काइंड ऑफ थिंग्स आर देयर इन लोअर सी क्वेश्चन इज सिंपल व्हिच जोन इज डोमिनेंट ओनली एक जोन का नाम लो कोई भी मिडिल जोन लोअर जोन मिडिल जोन लोअर जोन विद मिडिल जोन अभी देखो झगड़ा मत करो जस्ट क्विक पॉइंट ओके फॉर 2 मिनट्स सर मिडिल जोन इट्स ओके अभी रिलैक्स हो जाओ मैं बताता हूं आपको जब भी आपको इस तरह का हैंडराइटिंग दिखता है तो एक ही जोन सबसे ज्यादा डोमिनेंट होता है दो जोन डोमिनेंट होते हैं और एक जोन बिल्कुल भी डोमिनेंट नहीं हो सकता इस हैंडराइटिंग में वो है मिडिल जोन इज नॉट डोमिनेंट एट ऑल ऐसे जहां पे भी इस तरह का हैंडराइटिंग आए जहां पे इंसान जो है ना वो थ्रेडिंग कर रहा हो कहीं पे भी ना ऐसे से लिखने की कोशिश कर रहा हूँ है ना सो वेन एवर सी जैसे देखो यहाँ पे इनका दिखेगा यहाँ पे दिखता है देखो यहाँ पे कंडेमिंग पे लिखा हुआ है या फिर यहाँ पे अ मैन में लिखा हुआ है तो इफ वेन एवर दिस इज नॉट रीडेबल एट ऑल दिस पर्सन हैज लॉस्ट द मिडिल जोन ओवर हियर फॉर यू में आई खा गया है तो यहाँ पे देखो यहाँ पे कुछ भी लिख दिया उसने तो हियर ही इज नॉट राइटिंग इट एट ऑल सो इन दिस काइंड ऑफ हैंडराइटिंग यू कैन इजिली से दैट मिडिल जोन इज नॉट डोमिनेंट पहली बात तो मिडिल जोन डोमिनेंट हो नहीं सकता उसके बाद हम चेक करेंगे क्या हो रहा है उसके बाद हम अपर जोन में जाके चेक करेंगे क्या हो रहा है तो अपर जोन भी देखो कितना बड़ा है क्या नहीं अपर जोन छोटा है उतना बड़ा नहीं है यहाँ पे भी जो है थोड़ा सा ये बड़ा नहीं है या है ना यहाँ पे देखो बी छोटा हो गया वापस से साइज तो ये जो है इसमें जो डोमिनेंट आ जाएगा वो आएगा लोअर जोन डोमिनेंट आ जाएगा द हैंडराइटिंग क्योंकि लोअर जोन इज सिग्निफिकेंट कंपेयर टू द अपर जोन में क्या हो रहा है एट टाइम्स इट इज बिग एट टाइम्स इट इज नॉट थोड़ा सा अपर जोन जो है वो मूडी में चला जाता है कभी देखो यहाँ पे एच जो है छोटा हो गया यहाँ पे बड़ा हो गया तो एट टाइम्स दिस अपर जोन इज बिग एट टाइम्स अपर जोन इज नॉट सो द डोमिनेंट जोन इज द लोअर जोन वेर इन द लोअर जोन इज कंसिस्टेंटली गोइंग डाउन दिख रहा है ना नीचे जा रहा है दिख रहा है आपको सबको ये नीचे गया ये वाई में नीचे गया है ना ये वाई जी ओके ये दिस वाई जी सो द लोअर जोन इज डोमिनेंट इन द हैंडराइटिंग
middle zone and upper zone are not. So this is the perfect scenario when the person just leaves the house without planning. ये कहीं पे भी चले जाएंगे, एक फोन पे भी, कहीं पे भी this person goes and does the thing, you know, he doesn't plan much. आप अगर जानते हो मानसी इसके बारे में तो can you just tell us about how fast he talks, how fast he thinks, how he is very selective about speaking, how he just communicates with very very selective friends, and how this person is not paying a lot of attention towards his clothing as well. Yeah, Mansi, can you just tell us? Sir, you're right about the talking thing. He doesn't talk much except to his a few friends of his. Correct. And clothing, he is not bad as such, but no, he doesn't care. Okay. You know, bad or good ka baat nahi kar rahe, caring ka baat kar rahe. This person is not caring about what he's wearing. Jo hai wo pehen leta hai, comfortable ho jata hai usme. It's like it's okay. Doesn't mind, you know. जो है वो चलेगा. He is not very concerned कि अच्छा ही दिखना चाहिए, combination अच्छा होना चाहिए, वो सब concept नहीं है इसमें. You can say that, sir. Yeah. So ये this will be very comfortable. बात वो बड़े selective लोगों से करेगा. Very very choosy about speaking. बात कम करेगा. कई बार बात करते तो समझ में आता कि बोलना क्या चाहता है. Sometimes it happens. Yeah. Yeah. So और क्या बोल पाएंगे आप सब लोग? What else we can speak about this? What about planning? ये कहीं भी sudden plans बहुत बनाता है, कहीं भी चले जाता है, sudden movies देखने चला जाता है, sudden घूमने चला जाता है. So not in the lockdown, obviously. We are there, but before that and after that. Do you know? Sir, actually, plan as such, I don't know whether sudden plans होते थे, but I know that जब भी वो जाते थे बाहर तो planning used to be done by him the entire trip जहाँ पे भी जा रहे हैं. Instant planning. चलो चलते हैं, चलो करते हैं, you know, like that. Yes. So more of execution. Yeah. So okay. So yeah, अभी zones के बारे में कोई आप बोल पाओगे? बाकी सब लोग क्या हो रहा है, क्या चल रहा है? Are you guys getting it? By the way, मैंने कहाँ से बताया सब चीजें? Connect कर पाए आप लोग? Then why sudden? Sudden because upper zone is not that great. So planning जो है upper zone का part है, but lower zone में execution आ जाता है. Okay. Okay. So influenced by father. Who is this? Kavita ji. Okay. What is Kavita? Yeah. क्या कहना आपका बोलिए? More influenced by father. वो कहाँ से? सर लोअर जोन आपने बोला एक्शन ओरिएंटेड होता है और वो फादर ने उनको बचपन में एक्शन लेना सिखाया होगा तो वो लोग एक्शन लेते होंगे तो वो लोग एक्शन ओरिएंटेड हो जाते हैं. नहीं नहीं ये तो थोड़ा सा ना मदर से ज्यादा इन्फ्लुएंस है इसकी, है ना? मतलब सर अपर जोन में जाने से मदर से इन्फ्लुएंस होते हैं ना, बट यहाँ इनका लोअर जोन है डोमिनेंट. तो लेकिन अगर इनकी मदर उनके फादर से इन्फ्लुएंस रहेंगी तो वो मस्कुलाइन हो जाएगी, फिर वो इनसे इन्फ्लुएंस. ये अगर ये लड़का मदर से इन्फ्लुएंस होता है तो वो फिर फीमेल इन्फ्लुएंस हो जाएगा. अगर इनकी मदर टॉमबॉय रहे, अगर इनकी मदर टॉमबॉय रहे तो फिर शी विल टीच हिम टू टेक एक्शन. तो ये तो मदर से ज्यादा इन्फ्लुएंस है, लेट इट गो. बट ठीक है, नाइस ट्राई, थैंक यू. एनीवन एल्स? Sir, how did you say that mother, sir? वो आगे सीखेंगे, मैं सिखाऊंगा सभी चीजें. अभी तो झूठ के, हाँ, इनका सिर्फ डाउट में चेक किया मैंने कि ये किससे ज्यादा इन्फ्लुएंस है. तो मदर से ज्यादा इन्फ्लुएंस है ही, है ना? तो थोड़ा सॉफ्ट है बोलने में, यू नो, थोड़ा सा गर्ल लड़कियों के साथ अच्छा व्यवहार कर पाता है, भावनाओं को समझ पाता है. But why this? मैं आगे सिखाऊंगा इस चीज की, कैसे पता चलेगा कि कोई भी इंसान किससे ज्यादा इन्फ्लुएंस है. पर इन्होंने टॉपिक निकाला तो आई जस्ट एनालाइज एंड जस्ट टॉक, ये बराबर है क्या? बट ठीक है. राइट नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज, और जोन से क्या पता चल सकता है इस पर्टिकुलर एनालिटिक में, जो आपने अपर जोन, लोअर जोन, मिडिल जोन सीखा है, वो हिसाब से क्या बोल सकते हैं? पर्सन कुड बी अपॉर्चुनिस्टिक, जैसे ऑन द स्पॉट अगर डिसीजन लेता है तो ही इज, वी कैन ऑल्सो से द अपॉर्चुनिस्टिक.
काइंड ऑफ नेचर नहीं मेरे को मुझको तो जो कुछ जोन जो आपने सीखा है उससे बताना है कुछ लॉजिक तो मैं लोअर जोन में मोर पास्ट ओरिएंटेड ओके लोअर जोन मतलब मोर पास्ट ओरिएंटेड तो अभी मानसी जो पूछेंगे क्या ये इंसान पुरानी बातों को ज्यादा दोहराता है पुरानी यादों को ज्यादा दोहराता है पुरानी चीजों के बारे में बात करता है क्या क्या कहना मानसी रियली सर मतलब जितना मैंने उससे बात किया है आई डोंट थिंक सो तो ये बात देखो अभी वो ऐसा नहीं है तो ये हम उसको नहीं बोल पाएंगे क्योंकि ना ये जो लोअर जोन जो है वो क्या बोल सकते हैं इसको एक्चुअली दिस पर्सन इज नॉट कम्युनिकेटिंग एट ऑल ना कम्युनिकेशन का ही प्रॉब्लम है पहली बात तो बात ही नहीं करता है बात ही कम करता है बात ही सिलेक्टिव करता है और बात भी ऐसे करता है देखो अभी ये क्या होता है जहां पे भी आपका मिडल जोन इनकंसिस्टेंट ये हो जाता है ना थ्रेडिंग में चला जाता है मतलब मिडल जोन जो है वो खत्म हो गया आपका मिडल जोन है ही नहीं कई जगह पे तो ये इंसान सोचता बहुत ये बोल सकते हो आप कंपेरेटिवली क्योंकि ये बात नहीं करेगा तो बाय डिफॉल्ट क्या हो जाएगा मिडल जोन खराब होने की वजह से अपर जोन विल गेट मोर सिग्निफिकेंस एंड लोअर जोन विल गेट मोर सिग्निफिकेंस सो ये आप बोल सकते हो इनको कि दिस पर्सन थिंक्स अ लॉट और जब ये सोचेगा ज्यादा तो ये बुक्स पढ़ने की संभावना बहुत ज्यादा हो जाती है और यू नो और क्या बुक्स पढ़ सकता है रीडिंग रीडिंग का शौक होगा इसको मतलब मानसी इफ यू कैन कमेंट ऑन दिस ही लाइक्स टू रीड सर रीडिंग तो नहीं करते बट ही इज प्रिपेयरिंग फॉर एमबीए ठीक है तो हाँ बट ही इज अ थिंकर काइंड ऑफ यू नो मतलब फास्ट थिंकर बोलते ना अपर जोन है और मिडल जोन अब्सेंट है तो इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट फॉर एनी पर्सन टू कम्युनिकेट द आइडियाज तो यू नो इफ यू कैन स्पीक मोर अबाउट हिम व्हाट एग्जैक्टली ही डज सो दैट विल बी वेरी हेल्पफुल in this regard with the line which I said just now sir he we can say that he is a thinker kind of a person he thinks a lot but jitna mujhe pata hai he is not keen on reading books much at least not the books yeah because the upper zone is not consistent but yeah matlab hamare haath mein aisa sample hai jo insaan काम ज्यादा करता है बॉडी से काम ज्यादा करता है ना सोचता है ना बाकी चीजों को उतना इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा है जितना वो काम करने को इम्पोर्टेंस देगा है ना एक्शन लेने को इम्पोर्टेंस देगा उस तरह का हैंडराइटिंग हाथ में आपने सर इनको ऐसे बोल सकते हैं कि वेयर ही सीज द स्टेबिलिटी वहां ही वो एक्शन लेते जहाँ उनको स्टेबिलिटी दिखती है मतलब जहाँ पे इसको ऐसे स्टेबिलिटी का बात नहीं आया जाता है आपको स्टेबिलिटी विल नॉट बी इंट्रोवर्ट बोल सकते हैं क्या दे नीड मोर सिक्योरिटी इंट्रोवर्ट बोल सकते हैं इंट्रोवर्ट क्यों बोलेंगे इसको इंट्रोवर्ट सर लोअर जोन की ही वजह से क्योंकि नहीं इंट्रोवर्ट इनको बोलेंगे अपन साइज की वजह से दैट्स व्हाई ही इज वेरी सिलेक्टिव विद हुम ही शुड टॉक उसके फ्रेंड का ना ग्रुप जो है सिलेक्टेड दो तीन फ्रेंड के साथ ही वो कंफर्टेबल रहेगा कम लोगों के साथ बात करेगा Can we say they look for they need more security? मानसी correct है ना जो मैंने बोला वो? जी सर उनके friend circle काफी कम है मतलब very few limited of people. बहुत छोटा. अब ये इंसान जो है वो होशियार है he is intelligent but कौन से मामले में intelligent हो जाएगा ये इंसान intelligent हो जाएगा कि how to maximize the potential of the thing. मतलब किसी भी चीज से वो ज्यादा काम कैसे करके ले सकते हैं उसमें इसका एफिशिएंसी बढ़ जाएगा सर ओ सर ये सर ये जो अपर जोन में जो इन्होंने आई के ऊपर जो डॉट की जगह वो राउंड राउंड बना रखा है तो वो भी अपर जोन में कुछ आएगा सर नहीं नहीं उसके लिए अलग है वो आई का जो एनालिसिस है ना वो अलग एनालिसिस आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पे इस सैंपल में हमने तीन चीजें डिस्कस की एक चीज हमने डिस्कस की लोअर जोन यहाँ पे डोमिनेंट है दूसरा जो है वो जो अपर जोन है वो इनकंसिस्टेंट है और मिडल जोन है वो भी वो ये है मतलब थ्रेडिंग है अब्सेंट है मिडल जोन अच्छा नहीं है तो ये खाना भी फास्ट खाएंगे खाना खाते हो खाने पे ध्यान नहीं देंगे खाने का इंपॉर्टेंस कुछ भी नहीं है कुछ भी कभी भी कुछ भी खाएंगे खाने का टाइमिंग बहुत गलत हो जाएगा समझ रहे बात राइट मानसी करेक्ट सर टाइमिंग गलत नहीं है बट फास्ट खाते है इतना है हाँ भाई वो सब चीजें आ जाती है जहाँ पे द पर्सन इज नॉट paying much attention towards the food he is eating. Yes. Ye kyun? Kyunki middle zone is not correct. Theek hai? Sir, I have something to say. Vandana this side. Haan.
सर दो द लोअर जोन इज प्रोमिनेंट बट फिर भी द लोअर जोन इज नॉट वेरी कंसिस्टेंट टू बिकॉज कहीं पे इसके लूप्स कंप्लीट हो रहे हैं कहीं पे नहीं हो रहे सो ही विल नॉट बिलीव बस इनको काम करना है जैसे तैसे कर लेंगे एंड दैट आल्सो विद मूड आई मीन थोड़ा मूड हुआ तो बहुत अच्छे से कर लिया कम मूड हुआ तो कर लिया इट इज लाइक दैट वेरी वेरी नाइस अवंदना क्या होता है ना सबसे डिफिकल्ट हैंडराइटिंग सैंपल जो होता है वो होता है इनकंसिस्टेंट सैंपल क्योंकि उसमें सभी चीजें होती है सभी चीजें नहीं होती है तो एट टाइम्स ही बिहेव्स लाइक दिस एट टाइम्स ही बिहेव्स लाइक दिस सो इट इज द मोस्ट डिफिकल्ट सैंपल टू एनालाइज बिकॉज यू एवरीथिंग इज देयर राइट आप ये भी बोल सकते हो ये भी बोल सकते हो ये भी बोल सकते हो ओके सो नेक्स्ट एनालिसिस सर इस हैंडराइटिंग में वो कोई नई चीज को एक्सेप्ट जल्दी नहीं कर रहे हैं और पास्ट से भी एक्सपीरियंस लेके नहीं आते हैं कई बार पास्ट में कुछ चीजें हुई होती है बट उससे एक्सपीरियंस नहीं लेते सीख नहीं लेती व्हिच वन पीछे वाली पीछे वाली हैंडराइटिंग में हां ठीक है ठीक है उसका चल जाएगा मतलब यू बहुत इनकंसिस्टेंट है अटेम्प्ट शी यू नो अटेम्प्ट है अटेम्प्ट नहीं है ओके नाउ ये दिख रहा है कि मैं सैंपल चेंज करूं इज इट विजिबल दिखाई नहीं दे रहा चेंज द सैंपल लेट्स चेंज द सैंपल देन बिकॉज़ इट्स ओके दिस इज गुड सर ज्यादा बेहतर है मीनाक्षी गोयल आपका खुद का सैंपल है मीनाक्षी जी हेलो मीनाक्षी गोयल आपका खुद का सैंपल है क्या लग तो वही रहा है ठीक है व्हाट विल वी से अबाउट मीनाक्षी नाउ हाँ जी सर मेरा सैंपल है सर ग्रेट वेरी नाइस थैंक यू ओके क्या बोल पाएंगे बोलिए यस डोमिनेंट मिडल जोन देखिए दिख रहा है कि मिडल जोन अच्छे से लिखा हुआ है अपर जोन नीचे लोअर जोन उतना नहीं जाता अपर जोन भी उतना ऊपर नहीं जाता ठीक है तो डोमिनेंट मिडल जोन हैंडराइटिंग है तो सभी चीजें जो हम मारवाड़ी अपना गुजराती के बारे में बात करते हैं वो सभी चीजें मीनाक्षी को लागू हो जाएगी जी तो सर। खाना पीना अच्छा दिखना अच्छा वेश का मतलब अच्छे कपड़े पहनना यू नो वो सब चीजें फिर न्यूज़पेपर पढ़ना बातचीत करना गॉसिपिंग करना ये सभी चीजें अच्छी लगेगी राइट मीनाक्षी जी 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 सर वेरी नाइस थैंक यू अब उसमें आप मुझको लाइन स्पेसिंग के बारे में बताओ लाइन स्पेसिंग जो हमने डिस्कस किया था लाइन स्पेसिंग किस तरह का इसका इनका इसी सैंपल में इफ यू वांट टू स्पीक अबाउट लाइन स्पेसिंग किस तरह का है सर इट इज इनिशियली वाइड स्पेसिंग ग्रेजुअली इट डिक्रीजेस करेक्ट तो इनिशियली जो मॉर्निंग में जो उठती है तब थोड़ा नहीं नहीं ओवरऑल तो उनका यही एवरेज ही आप देखो ना यहाँ पे overall it's a average kind of line spacing yahan pe h hai yahan pe p hai if you compare you know everywhere there is a average to inka jo samay hai planning hai usme hamesha ek kaam khatam hone ke baad dusre kaam ke liye unke paas waqt rehta hai it's like 5-10 minute ka gap 2-4 minute ka gap ye dete hai right meenakshi ji ji sir correct sir ha to ek kaam ko karte samay she doesn't want to mix the other things so ye jab khana banati hai to sirf khana banana pasand karti hai और जब टीवी देखेगी तो सब टीवी देखेगी खाना बनाने के समय पे टीवी देखना और टीवी देखते समय खाना बनाना इनको पसंद नहीं आएगा या फिर कई माताएं आज की डेट पे जो बाजू में सीरियल देखते देखते दाल चावल बनाती है और चावल की जगह बेसन हो जाता है ना तो ऐसा इनके साथ नहीं होगा जी सर, खाना बनाते सिर्फ खाना बनाएंगी टीवी देखते हो टीवी मोबाइल सिर्फ मोबाइल राइट मीनाक्षी जी हाँ जी सर हाँ जी सर वेरी गुड सर वेरी ट्रू सर तो ये उनकी लाइन स्पेसिंग से पता चला एनी कंफ्यूजन फॉर एनीवन एल्स बाकी सब कुछ समझ में आया कहां से बताइए सब चीज सर टुवर्ड्स द एंड जैसे सिंस 16 इयर्स एंड उसके नीचे का लाइन तो इट इज ऑलमोस्ट मतलब बहुत कम स्पेस है दोनों लाइंस में पर हर जगह पे वैसे ही है इफ यू देखो अगर आपने ना लाइंस खींचा ना हर जगह पे इफ यू आर ट्राइंग टू यू नो मेजर द स्पेस जैसे देखो आई यहां पे आ गया यहां पे वाई आ गया यहाँ पे देखो अब यहाँ पे डी से अगर लाइन खींचेंगे ऐसे तो यहाँ पे वाई से खींचेंगे तो इट विल बी ऑलमोस्ट सेम देखो यहाँ पे एच और पी के में का डिफरेंस देखो तो कंफर्टेबल स्पेसिंग है समझ रहे बात को मैं क्या बोल रहा हूँ हाँ देखो यहाँ पे अगर ये पी ले लो और यहाँ पे क्या ले लेंगे फिर डी एल ले लो एल और पी के बीच में का गैप देखो कितना आ जाएगा ऑलमोस्ट मिनिमम राइट सो थ्रू आउट दी हैंडराइटिंग द लाइन स्पेसिंग इज एवरेज बहुत छोटा या बहुत ज्यादा नहीं है एवरेज है मतलब ये एंटेंगल नहीं है और ना ही ये
वो लाइंस मिसिंग है, क्या बोलते हैं उसको, प्लीज प्लीज कीप योरसेल्फ ऑन म्यूट, महालक्ष्मी जी. ओके, तो समझ रहे हैं सबको मैं क्या बोल रहा हूँ? यहाँ पे अक्रॉस द पेज द लाइन स्पेसिंग एवरेज, किसी को नहीं समझा लाइन स्पेसिंग कैसे देखा हमने? एनी वन? कि सबको समझा? The words, the lower zones are not tangling or touching the upper zone of the next line. Yeah, Chanama, you can ask the question again. We are not able to hear you properly. No, no, no. You just asked, like, you know, how you got to know about this thing. Okay, so that is what I'm trying. You know, see, how to check the line spacing. In last lecture, we discussed. See, yes, sir. Draw one line from the top of the upper zone and the bottom of the lower zone. So whatever the space is left, that is that much the time the person is giving between two activities. For example, देखो D है यहाँ पे और यहाँ पे Y है, इसके बीच में क्या gap है थोड़ा सा, तो इनका maximum cases में इनका ना दो activity के बीच में ना थोड़ा सा gap है, हल्का फुल्का सा. देखो यहाँ पे देखो T और P के बीच में देखो यहाँ पे gap मिल जाएगा आपको, तो हर जगह पे थोड़ा सा gap है. This gap indicates that this person has a good amount of time space between the activities. Can I add something to this? दो चीजों को mix नहीं करते, ठीक है? Can I add something? या वंदना. Sir, I think even she doesn't like sitting idle. She plans her day very efficiently. कि back to back इनको क्या काम करना है. And she doesn't like sitting idle. Yeah. तो हाँ, बट आवर पॉइंट वॉज कि एवरेज लाइन स्पेसिंग है जहाँ पे इंसान दो चीजों को मिक्स नहीं करना चाहता, ठीक है? अब वो आइडल बैठना चाहता है नहीं बैठना चाहता है, वो बहुत सारी चीजों पे मैटर करता है. फॉर एग्जांपल अगर रात की बात करेंगे तो दिस पर्सन नाउ हैज एम्पल टाइम. रात के समय पे ज्यादा काम करना पसंद नहीं करते, रात के समय पे वो चाहते कि खाली समय रहे, है ना? तो दैट इज अ डिफरेंट पार्ट. ओके मीनाक्षी जी, राइट? रात के समय पे आपके पास समय बच जाता है, मतलब काम जल्दी खत्म हो जाते हैं आपके. जी जी सर, अभी सब काम खत्म हो गया सर. हाँ, देखो ये चीज है यहाँ पे, क्या ये यहाँ इसके बाद काम खत्म हो गए इनके, समझ रहे ना? यहाँ इसके बाद इनके पास कुछ ज्यादा काम नहीं, इनके पास ये खाली समय बचता है, ठीक है? तो वो इट्स ओके, बट यू अंडरस्टूड, एवरीवन अंडरस्टूड दी जोन्स. यहाँ पे डोमिनेंट मिडिल जोन की बात की हम लोगों ने, यहाँ पे हमने एवरेज लाइन स्पेसिंग की बात की. अगर यही बात हम अभी देखो स्पेसिंग की बात करेंगे यहाँ पे, तो यही बात अगर हम लोग वर्ड स्पेसिंग की करते, तो ये वर्ड स्पेसिंग किस तरह का हो जाएगा? वर्ड स्पेसिंग, ये वर्ड स्पेसिंग किस में चला जाएगा? वाइड वर्ड स्पेसिंग. या ये चला जाएगा थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट इनका वर्ड स्पेसिंग, लेकिन मैक्सिमम टाइम पे वाइड है. जैसे आप ऑफ पे चले जाओगे, ऑफ वर्ड्स में, तो आपको स्पेसिंग कम मिलेगा, है ना? और कहीं कहीं वेरिएबल वेरिएबल नहीं है. करेक्ट, वेरिएबल लाइन स्पेसिंग है, इनकंसिस्टेंट है, वेरिएबल है. तो वेरिएबल स्पेसिंग में क्या हो जाता है? ये लाइन स्पेसिंग जो वेरिएबल है, तो वेरिएबल लाइन स्पेसिंग में इंसान क्या हो जाता है? अटेंशन सीकर, ठीक है? हो सकता है इनके डैड जो है वो काफी दौरे पे जाते थे, मतलब ऐसे दो चार दिन, पांच दिन, दस दिन के लिए कहीं दूसरे गांव में जाना, फिर वापस आना, ऐसा कुछ होता रहेगा. आई डोंट नो, मीनाक्षी जी, कैन यू टेल अस व्हाट फादर क्या करते थे आपके? और माय फादर वाज अ गैरेज इंजीनियर इन एमएस, ही वाज अ गेस्टेड ऑफिसर. ओके, तो कहीं जाना ना पड़ता था ऐसा? हाँ जी, उसपे ट्रांसफर जाते थे. ओके, तो इसी कारण जो लाइन स्पेसिंग है ना, सॉरी वर्ड स्पेसिंग जो इनकंसिस्टेंट हो गया, क्योंकि फादर कभी थे कभी नहीं थे, तो द लाइन स्पेसिंग द वर्ड स्पेसिंग बिकम इनकंसिस्टेंट. समझे आपको सभी को? पहले तो मैं साथ में जाते थे सर, बट लास्ट में जब हम लोग की हायर एजुकेशन हो गई तो फिर ही वेंट अलोन एंड we stayed back with my with her mother. हाँ, इसमें क्या होता है ना, inconsistent line spacing, मतलब कभी dad बहुत friendly थे, कभी नहीं थे, है ना? At times he was busy, at times he was available for you. In that way the word spacing become inconsistent. Yes sir, he was always he was a lovely father. Yeah, that see, we are not talking about that aspect. What we are talking about is his availability emotionally. So at times he might be occupied, right?
So that is seen in the line word spacing. He was out for quite some time, sir. हाँ वही तो इसके लिए वो inconsistent हो गया. It's okay, मतलब nothing bad or good about it. We just got to know कि inconsistent word spacing का मतलब होता है कि कभी कभी father को father available नहीं थे, कभी कभी थे. As simple as that. Thank you. और दूसरा और क्या पता जितने की handwriting से अगर zones और spacing की और बात करें तो what else will you like to tell? Anyone? Sir, turning and all. She is not able to take lessons from the past. G is not returning. हाँ तो ऐसा बोलोगे ना तो वो ऐसा बोलोगे ना तो इंसान ना आपका एनालिसिस बोलेगा थैंक यू वेरी मच मत करो मेरा एनालिसिस ठीक है. तो आपको क्या करना पड़ेगा उनको बताना पड़ेगा कि इनको अभी भी उनके पुराने दोस्त जो है वो फोन करते हैं या फिर ये फोन करती है ये टच में है काफी सारे ओल्ड फ्रेंड से भी राइट right? मीनाक्षी जी हाँ जी सर मेरे को ज्यादा फ्रेंड्स नहीं है लेकिन अभी आफ्टर मैरिज 4-5 फ्रेंड्स हैं जो हम लोग हमेशा वी कीप टॉकिंग टू ईच अदर बट पुराने फ्रेंड्स में एक ही दो फ्रेंड्स हैं जो कॉल करते हैं टच में रहते हैं ठीक है. और उसमें से भी जो ऐसा है जो है ना आपको ना पुराने मतलब जो आपकी लाइफ के इंसिडेंसेस है उनके बारे में बात करना अच्छा लगेगा फिर आपको हो सकता है या है ना आप जो है मेमोरीज के बारे में बात करना आपको अच्छा लगेगा बेसिकली. हाँ जी सर आई एंजॉयड इट या थैंक यू वेरी मच. तो ऐसे इसका एनालिसिस जो है ना इस चीज का ये जो है ना जो जी यू आई नीचे रहते हैं उनको इस तरह से एनालिसिस करना है कि इनको फिर रामायण महाभारत भी अच्छा लगने की संभावना बहुत ज्यादा है पुरानी बहुत अच्छा लगता है सर या बहुत अच्छा लगता है हाँ जी तो इनको रामायण महाभारत अच्छा लगता है पुरानी मूवीज पुराने सॉन्ग वो अच्छे लगेंगे या मीनाक्षी जी पुराने सॉन्ग सुनते रहेंगे ना आप. हाँ जी अच्छे लगते हैं सर सुनते तो नहीं हैं पर अच्छे लगते हैं पुराने सॉन्ग्स पुराने मूवीज भी अच्छे लगते हैं सर वेरी नीट एंड क्लीन मूवीज दैट्स व्हाई आई लाइक इट या पर इनका जो ये जो है ना अब लोअर जोन वो बहुत ज्यादा नीचे नहीं जा रहा है ठीक है बहुत ज्यादा नीचे नहीं जा रहा है. जब ये बहुत ज्यादा नीचे जाता है ना तो इंसान बहुत ज्यादा पास में रहता है बहुत पुरानी पुरानी बातें करते रहते हैं. ये तो क्या खैर थोड़ी बहुत इधर उधर की बात कर लेते हैं 2-3 साल पुरानी 4 साल पुरानी 5 साल पुरानी वो छोड़ देते हैं वो एकदम मतलब बहुत पुरानी बातें ये बाहर नहीं निकालते राइट मीनाक्षी जी. जी सर बिल्कुल करेक्ट जैसे या थैंक यू. तो जैसे ही ये जो वाय है बहुत नीचे जाएगा उस समय पे इंसान बहुत पुरानी बातें लेके आ जाएगा ये तो खैर 2-4 साल 5 साल में खत्म हो जाता है ये डजंट हैव टू डिग मच मोर देन दैट मतलब एकदम बचपन की बातें निकालेंगे तो बोलते जाने दो ना 2-4 पहले साल पहले की उसकी बात करते हैं ना लास्ट पिछले साल का गणपति है ना उसकी बात करते हैं है ना या तो ऐसा हो जाता है इनका ठीक है. और कुछ आपको क्या कहना है इस हैंडलिंग सैंपल के बारे में किसी और को या वर्षा जी कुछ कहना है आपको. चलो तो वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट सैंपल ओके. तो दूसरे सैंपल में देखते हैं सेम चीज हम जोन्स देखेंगे और देखेंगे कि क्या पता चलता है. देखो आप लोगों को लगता है ना आपका सैंपल डिस्कस होना चाहिए तो प्रॉपर सैंपल भेजो जहाँ पे ब्लैंक पेज पे लिखा हो ओके. ये देखो ये अच्छा सैंपल मिला हम लोगों को रश्मि का विद द गर्ल राधिका ओके. ये और ये सिग्नेचर किसका है रश्मि मेरा ही है राधिका. अच्छा राधिका लिख रहे हो क्या आप ओके मेरे को आर दिखा एस दिखा सर No, all the three zones are equally present. Equally present. सभी जोन है जोन सभी प्रेजेंट है लेकिन इनका ठीक है मिडिल अलग अलग पेज पर लगन ठीक है लोअर जोन इज मोर डोमिनेंट या तो लोअर जोन जो है वो ज्यादा बड़ा है ना. तो लोअर जोन में जो जो चीज है ना वो ज्यादा डोमिनेंट हो जाएगी इनकी लोअर जोन मोर डोमिनेंट. तो ये ना बहुत एक्शन लेने के चक्कर में रहेंगे
बहुत काम करने की इच्छा रखेंगे, बहुत एफर्ट्स डालेंगे, बहुत घूमने फिरने की इच्छा बहुत होंगी, तो क्या क्या करते हो जरा बताए हमको। यस सर। यस सर मतलब इतना ही, बाकी तो बताओ, बाकी लोग सीखेंगे ना सर। हेलो। हाँ बोलिए ना जी सर, क्या पूछ रहे हैं? एक्चुअली वॉइस क्रैक हो रही है। I was thinking what all you do, because what we can see is like you are putting a lot of effort for you know moving around or ghumna firna jana hai, ye sab cheeze jo aap karne ki ichha rakhte ho dikh raha hai, aisa hai, thode action lete ho bahut zyada, shayad dance wagera bhi acha lage. Actually mera ek school hai to usme bahut bhaga dodi hoti hai. Ji sir, to main apne ha bahut bhaga dodi rehti sir. कोशिश करते हो लेकिन काम का जो क्वालिटी है वो सैक्रिफाइस हो जाता है, वो अच्छा नहीं आता है ना, बैक टू बैक काम रहते हैं, रिजल्ट जो है वो उतना अच्छा नहीं आएगा, कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा रिजल्ट, क्वालिटी ऑफ रिजल्ट विल बी बैड सर। इनके बैक टू बैक काम रहते हैं, मतलब लगातार इनका कुछ ना कुछ बैक टू बैक नहीं रहती मीनाक्षी जी, ओवरलैपिंग ऑफ वर्क्स, ओवरलैपिंग ऑफ वर्क्स, एक साथ रहते बैक टू बैक नहीं रहते, एक साथ रहते हैं। हां सर, वही सर, मतलब हां जी वही होता है वो बैक टू बैक, तो इसी पहले का एडिटिंग था आपका खुद का। जी वो बैक टू बैक है, इनका एक साथ है, इसको भी ये भी काम करना है, ये भी काम करना है, इसको भी समझाना है, यू नो तीन लोग आके खड़े हो गए सामने, समझ नहीं आ रहा कि किससे बात कर रहे हैं, मल्टीटास्किंग बहुत ज्यादा हो जाता है। ये मल्टीटास्किंग नहीं है, ये मल्टीटास्किंग नहीं कहते इसको, यहाँ पे तो टास्क की वाट लग गई है, कंफ्यूजन यहाँ पे तो टास्क जो entangled and stretching है, प्लानिंग इज बैड है ना, प्लानिंग नहीं कर पा रहे, प्लान नहीं हो पा रहा है, सब चीजें इधर उधर हो रही है। रश्मि राधिका जी बराबर ना? जी सर हाँ, तो दिस इज क्रिएटिंग अ मेस, ये मेसी हो गया लाइफ, ऐसा लाइन स्पेसिंग में क्या हो जाता है ना, लाइफ बिकम्स वेरी ट्रबलिंग, ऐसा लगता है कि क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्या, यू नो इट्स लाइक लॉट ऑफ दोस काइंड ऑफ फीलिंग विल कम, एग्जैक्टली व्हाई यही फीलिंग्स आ रही है सर। यस करेक्ट, यस यस एग्जैक्टली सर, सो सो लवली सो फिर रेमेडी में बता दीजिए एंड सर रेमेडी क्या है, शांति रखो, कुछ काम मत करो उसमें, क्या तो यही रेमेडी। वन मोर थिंग सर, आई वुड यू नो लाइक टू ऐड इन दिस पर्टिकुलर पॉइंट, in the initial hours of the day that entanglement is not there, so shuruaat mein sahi hai kaam, overlap nahi hai, as the day goes towards the end of it then the overlapping is too much visible there, so tab ja kar ke bahut zyada messy ho jata hai sab cheez, to ye jab uthti hai to unke paas samay hai sab cheeze karne ka, jaise hi wo office ka kaam karna chalu kar diye, unke school ka kaam karna chalu deti hai, wo kharab ho jata hai, matlab it's like lot of messiness will come into the picture after that. So entangled line stretching है, ठीक है? उसमें अगर हम लोग zones की बात करें तो lower zone ज़्यादा dominant है, middle zone अच्छा है, लेकिन क्या हो जाता है, ये समय ना होने की वजह से वो चीज नहीं होती जो होनी चाहिए, जहाँ पे she should be able to enjoy the middle zone, पर वो नहीं हो पाएगा, but जब भी वो बात करेगी उसका clarity will be always there because of the good middle zone. तो क्लैरिटी अच्छा रहेगा, कम्युनिकेशन का जो क्लैरिटी है वो अच्छा रहेगा। आर यू गेटिंग इट? यस सर। और क्या पता चला आप लोगों को, मीनाक्षी जी क्या पता चला? और सर पास से अटैच्ड है, पास से अटैच्ड है, ओके राधिका जी आप यस बोलो अगर वो आपको सही लगता है तो, ठीक है, जो भी एनालिसिस करेंगे कोई भी तो यू जस्ट से यस और नो। हां सर, पास के थॉट्स तो हॉन्ट करते हैं। करेक्ट, और व्हाट एल्स, बाकी लोग बताओ एक एक सर। अपॉर्चुनिटी लेते हैं। हां अपॉर्चुनिटी ग्रैब करते हैं। अच्छा सर, एट टाइम्स ही मिसेस इट सर, जो एटीट्यूड लिखा है वो एक के बाद काफी स्पेसिंग आ गई है, तो इसका क्या मतलब होगा, एक के बाद स्पेसिंग आ गई काफी, फिर एटीट्यूड लिखा है, एटीट्यूड लिखा है जहाँ पे, ओके ये बहुत इधर रह गया है। तो देखो जब भी आप ग्राफोलॉजी में एनालिसिस करते हो
तो अगर एक जगह पे कुछ चीज आपको दिख रही है तो उसको बोलना चाहिए थॉट, तो उसका एनालिसिस नहीं करेंगे हम लोग। अगर वो बार बार दिखता है तो उसको बोलेंगे हैबिट, तो उसका एनालिसिस करेंगे, और हर बार दिखेगा तो उसको बोलेंगे कैरेक्टर, तो उसका तो एनालिसिस पक्का करना, ठीक है। तो एक बार दिखा तो उसको छोड़ देता, भाव मत दो उस चीज को, ठीक है। अभी देखो और जोन से क्या पता चलेगा, जोन से और क्या पता चलेगा गाइस, जोन्स और सर, इफ यू सी ऑन टॉप द ट्रैफिक इवन लाइक आर द गैप बिटवीन आर एंड एफएआई इज मोर लाइक एटीट्यूड वेयर जस्ट सी द थर्ड लाइन रफी इज लिटल रफी इज माय बेस्ट फ्रेंड अगेन आर इज आइसोलेटेड आर है लेकिन देखो हर बार नहीं है ना, जैसे जॉकी में नहीं आया वो, दे टीएचई में नहीं आया वो, है ना। तो सी अपने को क्या, इट हैज टू ब्रिंग सम काइंड ऑफ क्या होता है उसको, अपना वैल्यू होना चाहिए ना वो एनालिसिस का, कुछ तो मिलना चाहिए उसमें, राइट। आप उसमें खोजते बैठोगे उसमें कुछ मिलेगा नहीं, इसके लिए मैं बोला लिटेड को। पर यही अगर मैं चोर का एनालिसिस सैंपल कर रहा हूँ या किसी क्राइम का देख रहा हूँ उसमें मैं इसको भी ध्यान से देखूंगा। अभी इसमें कुछ उतना है नहीं ना, उसमें वैल्यू नहीं मिलेगा अपने को, विल नॉट बी एबल टू गेट लॉट ऑफ, मतलब एनालिसिस कर भी ले तो अपने को मटेरियल नहीं मिलेगा जिसका अपन कुछ सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन कर पाए, है ना, ठीक है। So, this wider letter spacing? हाँ, ये letter spacing जो है वो wide है। Wider. हाँ, ये wide है। इनका oral तो wide ही है letter spacing। देखो N में और O में भी gap है, ना? M और E में भी gap है काफी ज़्यादा। तो इनका letter spacing ये wide ही है। Can we say that she is finding difficult to deal with her work? So lot of time is wasted. नहीं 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 ऐसी बात नहीं है, वो बात नहीं बोल पाएंगे हम लोग कि टाइम वेस्ट हो रहा है इनका अभी। सर इनका ओके लेट मी स्पीक, इसमें क्या है इनका जो है वो प्लानिंग खराब है, काम नहीं प्लानिंग खराब है। तो प्लानिंग की वजह से जो इश्यूज है ना, दोज आर बिकॉज ऑफ द प्लानिंग। और दूसरा जो है ये देखो अभी कई ये अभी ये जो इस तरह का वर्ड पे में पर्सन बिकम सेल्फिश, वो खुद का समय दूसरों को नहीं देते हैं लेटर स्पेसिंग दे, तो ऐसे डायरेक्टली मत बोलो किसी को भी कि आप बहुत सेल्फिश हो। आप ऐसा बोलो कि यू आर अ वेरी गुड पर्सन व्हेन यू हैव अ टाइम, यू नो इट्स लाइक आपको जब आपके पास जब टाइम नहीं होता है तो किसी और के लिए काम करना मुश्किल होता है आपको। यस दैट्स ट्रू सर, यस। तो ये देखो आपको जो वर्ड्स है ना वो बड़े सॉफ्ट रहने चाहिए थोड़े ऑफिस में, तो फिर ना एक्सक्यूज मी सर, ये किससे बोला आपने सर, ये आपसे आपने किससे बोला लेटर स्पेसिंग ये जो लेट ना ARE BSE AND, तो इसमें क्या है ये बहुत ज्यादा अंतर है GOODE, है ना। इसमें जो है ना लेटर स्पेसिंग इज वाइड लेटर स्पेसिंग, दिख रहा है आपको, इसमें और एक ई लिख पाएंगे हम लोग, इसमें और एक एस आ जाएगा। तो इनका जो लेटर स्पेसिंग है तो वाइड है काफी, VRE है या फिर ये तो ये यहाँ पे तो दिख ही जाता है ए और एफ में देखो लेटर स्पेसिंग, तो ये वाइड लेटर स्पेसिंग दर्शाता है कि द पर्सन इज मोर सेल्फ ऑब्सेस्ड, वो खुद का समय खुद को देना चाहता है ना। सर आई हैड अ क्वेश्चन, आई हैड सर एक्चुअली खुद के लिए टाइम नहीं मिल पा रहा है। हाँ, पर देना चाहता है ना, मतलब this person हाँ, will हाँ. like to give the time to him. Yes, absolutely, absolutely. Yeah. सर एक क्वेश्चन पूछना चाह रहे थे, मालिनी बोल रही हूँ। सर जस्ट वांट टू आस्क, जैसे इसमें प्लानिंग की कमी है, सो व्हाट डज इट डिनोट्स कि प्लानिंग किस की वजह से मिस होती है हमारी लाइफ में? नहीं नहीं, वो देखो अभी यहाँ पे ना हम लोग जो एनालिसिस कर रहे हैं, जैसे मैंने बोला था आप सभी को कि ये पढ़ के आ जाओ, तो जो स्पेसिंग है यहाँ पे लाइन स्पेसिंग की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। ये लाइन स्पेसिंग जो है ये दर्शाता है कि ये प्लानिंग जो है उनका खराब होता है। अभी आपका प्रश्न ऐसा है कि इनका लाइन स्पेसिंग खराब क्यों होता है, बराबर? ये क्वेश्चन है क्या? सर मतलब मींस सबकॉन्शियस माइंड का कौन सा सेक्टर, जैसे आप बोल रहे कि हर चीज की प्रोग्रामिंग होती है। हाँ, तो दैट्स व्हाट आई जस्ट वांट टू अंडरस्टैंड दैट। अभी इनके लाइफ में ना गाइडेंस की कमी है, गाइडेंस इनके लाइफ में बचपन में इनको गाइड नहीं किया गया, तो इन्होंने क्या किया जहां से वो सीख सकते थे वहां से वो सीखते गए, और विदाउट हैविंग दैट गाइडेंस इन लाइफ यू नो अभी इनको ना क्लैरिटी कम हो गया इनके लाइफ का, तो क्लैरिटी कम होने की वजह से लाइफ से नहीं ऐसा होगा। तो राधिका जी आप समझ रहे हो, कनेक्ट कर रहे हो कि बहुत ज्यादा चीजें ना आपने देख देख के सीखी है, इधर आजू बाजू से सीखी, देयर आर नो मेंटर, किसी ने सिखाया नहीं, राइट? तो इवन फॉर स्कूल आल्सो खुद से हाथ पैर मार के चले, करेक्ट।
तो ये क्या ऐसे तैसे उन्होंने सीख लिया, तो वो गाइडेंस ना होने की वजह से अभी भी वो कंफ्यूजन है कि करना क्या है, कैसे करना है, कैसे वो मैनेज करना है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये किसको, किस चीज का प्रॉब्लम है, ये टाइम मैनेजमेंट का प्रॉब्लम है ना, टाइम को कैसे मैनेज किया जाए इसका प्रॉब्लम। तो मे बी ये जो है ये कंसेप्ट जो है मम्मी से ज्यादा आता है इस चीज का, जो मम्मी किसे कहिए ज्यादा आता है कि मम्मी सिखाती कि कैसे वो टाइम को हैंडल करना चाहिए आपको। जब मम्मी आपकी नहीं सिखा पाती आपको, मम्मी खुद बिजी है, खुद टाइम मतलब उनका कंसिस्टेंट नहीं है, थोड़ी सी मूडी है, उस समय पे आपको वो नहीं होता है फिर आपका भी जी सर। तो आप मतलब राधिका जी ज्यादा बता पाएंगे इस बारे में। थैंक यू सर। सही है सर, है ना। तो ये उस वजह से आता है यहाँ पे प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन। इसलिए तो हम बोलते हैं ना कि सेक्रेटरी जो है वो अच्छी रहनी चाहिए, दिखने में नहीं, प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन में। ओके, दैट इज ऑल बिकॉज ऑफ एंटेंगल क्वेश्चन। या दैट इज द एंटेंगलमेंट विल कॉज लाइक दोस थिंग्स इन द लाइफ। ओके ठीक है, तो ये एंटेंगल अच्छा हो गया आपने पास, एंटेंगल का आया, एक एवरेज लाइन स्पेसिंग का आया, है ना, दैट इज वेरी नाइस। फिर चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट हैंडराइटिंग सैंपल, लेट्स सी और किसका नंबर लगता है। सर इसका रेमेडी तो बता दीजिए। क्या रेमेडी, रेमेडी नाम का क्या रहता है, आप बोला तो शांति रखा करो, शांति रखोगे तो काम हो जाएगा आपका। अच्छा, पीसफुल हो जाओ, पीसफुल, ये थोड़ा सा समय दो ना, इधर गैप दो, एज सिंपल एज दैट। व्हाट दैट इज ग्राफोलॉजी, आप सब लोग ग्राफोलॉजिस्ट हो, आप देख, आपको प्रॉब्लम आपके आंखों के सामने दिखेगा, आपका सोल्यूशन भी आपके आंखों के सामने, ट्राई टू इम्प्रूव योर लाइन स्पेसिंग, एज सिंपल एज दैट, राइट। आप बोलोगे नमक ज्यादा खाओ, मंदिर के चक्कर लगाओ, तो ऐसे रेमेडीज ग्राफोलॉजी में नहीं मिलेंगे, ठीक है। इसमें ऐसा है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपके हैंडराइटिंग में काम करना पड़ेगा। तो इन लोग मतलब जो भी प्रॉब्लम होता है, so they should write every day just to change the, you know, this problem. मैं तो बोलूंगा एवरी मोमेंट, जब तक वो चेंज नहीं होता, अगर इफ यू आर सीरियस तो लग जाओ काम पे, चेंज ही कर दो हमेशा के लिए, मत रखो लाइफ में उसको, राइट। एवरी डे क्यों, हर मोमेंट पे लिखो, सवेरे उठते हैं, शाम को सोते हैं, तो हर जगह जहां पे भी चांस मिले लिखो, इम्प्रूव इट। ओके, सो दैट मींस ही शुड, ही शुड हैव अ लेस एंटेंगलमेंट। देखो, she should not have entanglement, less or more का फर्क नहीं पड़ता, नहीं होना चाहिए, हो गया तो क्या होता है, street smart भी ना परेशानी वाला काम है। देखो आजकल क्या होता है ना, सच बोलू तो what is the problem with street smart, सबके पास ना मोबाइल है, और street smart का मतलब क्या होता है, अगर आप मेरे से बात नहीं करवाना तो मैं मोबाइल लेके उठ के ना देखना चालू कर दूं, तो ये बहुत ही स्ट्रीट स्मार्टनेस। अगर आप मोबाइल नहीं देख रहे तो अच्छा है, लेकिन आप अगर मोबाइल में बिजी होने वाले हो तो स्ट्रीट स्मार्टनेस इज डेंजरस, वो टाइम आपका ना वेस्ट कर देगा, क्योंकि मोबाइल में लग जाओगे, काम कर रहे हो, 5 मिनट का गैप है, आप मोबाइल में देखोगे तो मोबाइल में 1 घंटा चला जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा क्या हो गया आपके साथ, है ना। तो बेटर है कि स्ट्रीट स्मार्ट भी ना रहे, वो अच्छा था, मतलब जो इनका था एवरेज लाइन स्पेसिंग इज गुड आज की डेट में, क्योंकि आपका क्या काम का ना क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो जाएगा अगर आपका एवरेज लाइन स्पेसिंग है, आपके डिस्ट्रैक्शन आपके लाइफ में से कम हो जाएंगे। जी सर, बट किसी को आदत ही ऐसी है, यू नो, टर्निंग हैंडराइटिंग एंड ऑल, लाइक वो हैव अ, सो दे विल बी अ लिटिल स्ट्रीट स्मार्ट ना। मैं आपको कुछ नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि देखो ऐसा जो है उसका एनालिसिस है ना, अगर स्ट्रीट स्मार्ट है उसका एनालिसिस, स्ट्रीट स्मार्ट के जैसा करो, एवरेज है तो एवरेज के जैसा एनालिसिस करो। अब कौन कैसा है, क्यों है, वो इट्स अ डिफरेंट क्वेश्चन, जो है उसका एनालिसिस है अपने पास, जो भी है लो ना, अब व्हाट यू आर गोइंग टू राइट, वी आर गोइंग टू एनालाइज दिस, अच्छा बुरा का कंसेप्ट नहीं है यहाँ पे, है ना, ऐसा होना चाहिए वैसा होने का कंसेप्ट नहीं है, ठीक है, तो वी आर लाइक, इनका कौन सा जोन है डोमिनेंट, क्या क्या कौन सा जोन लग रहा है आपको डोमिनेंट का, लो जोन। Okay, anyone else? And middle zone and lower zone both. अच्छा शैलेश जी आपका हैंडराइटिंग, शैलेश शर्मा, अभी शैलेश जी का ना सभी जोन्स ना एक्टिव है ना,
सिवाय ये जो है ना अपर जोन जो है वो मूडी है, अपर जोन जो है वो इनकंसिस्टेंट है, मिडल जोन अच्छा है और लोअर जोन डोमिनेंट है. ठीक है, यहाँ पे देखिए कैसे पता चलता है. देखो यहाँ पे जो बी है, बी छोटा हो गया है, यहाँ पे एल बड़ा हो गया है, यहाँ पे एल बड़ा है ना, तो अपर जोन जो है वो भी अच्छा. यहाँ पे देखो एच छोटा हो गया, तो है ना, एट टाइम्स अपर जोन सर बिग, अपर जोन सर जैसे एल यहाँ पे लाइफ, ये लाइफ ही है ना, आई गेस लाइफ हाँ, ये लाइफ. तो यहाँ पे देखो अपर जोन अच्छा है, बड़ा भी हो गया, तो डोमिनेंट तो मिडल जोन ही है, लेकिन मिडल सॉरी डोमिनेंट तो लोअर जोन ही है, लेकिन मिडल जोन भी खराब नहीं है. इसमें आप सब पढ़ पा रहे हो, मिडल जोन भी जो उन्होंने लिखा हुआ है, मतलब कम्युनिकेशन भी प्रॉपर है, अच्छा है. ठीक है, तो अगर इनका एनालिसिस करना है तो क्या बोलोगे आप, शैलेश जी का क्या क्या एनालिसिस हो सकता है? गुड कम्युनिकेशन. ओके, कम्युनिकेशन क्लियर होता है, बहुत अच्छे, बात सही करते हैं, सीधी करते हैं, कोई छुपा की चीजें नहीं रखते, कोई गड़बड़ वाला नहीं रहता है, जो बोलना है वो बोल पाते हैं. शैलेश जी बराबर है? राइट. ओके, थैंक यू, वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. हाँ, जो बोलना है बोल देंगे, क्योंकि वो क्लियर है ना, मिडल जोन छोटा बड़ा मिडल जोन है ना, तो जैसे छोटा बड़ा मिडल जोन में क्या बोलना रहता है, लेकिन बोल नहीं पाते, वो रह जाता है मन में, और कभी भी बोलने का नहीं रहता है, बोल देते हैं, निकल जाता है मुंह से, है ना, दोनों चीज होती है. गुड इन स्पोर्ट्स. गुड इन स्पोर्ट्स, अभी ये स्पोर्ट्स में अच्छे थे क्या, अगर ये देखना है. ओके, सो इनको अगर गाइड किया जाए तो ये अच्छा खेलते थे, नहीं तो खुद से अगर स्पोर्ट्स खेलना है तो थोड़ा सा दिक्कत है, बट इफ somebody इज गाइडिंग हिम हाउ एग्जैक्टली टू प्ले, देन ही विल बी अ गुड स्पोर्ट्स. सर ये आपने अपर जोन और लोअर जोन को मिक्स करके बोला. करेक्ट, अपर जोन और मिडिल जोन को कंबाइन करके बोला. और ये अगर खेलेंगे तो ये देखो कौन से गेम अच्छे खेलेंगे, ये फुटबॉल अच्छा खेल पाएंगे, या फिर और तो बास्केटबॉल, बास्केटबॉल से जिनमें लैग वर्क हो. हां हां, जिनमें लैग वर्क हो, जिसमें ये कम रहे, जिसमें प्लानिंग कम करनी पड़े और एग्जीक्यूशन ज्यादा रहे, है ना, जिसमें फास्ट मूवमेंट रहे, फास्ट गेम. शैलेश जी क्या गेम्स अच्छे खेलते थे आप? Yeah, I was like excellent boxer. I have won several during college. बॉक्सर अच्छे थे. और कौन सा गेम खेलते थे? I was good footballer. I used to love. Good footballer. देखो फुटबॉल पकड़ में आया और अच्छे बॉलर, अगर बॉलिंग करेंगे तो अच्छा बॉल कर पाएंगे. In cricket, like I used to like as a good bowler, like medium bowler. And I used to love like athletics, like I was good in javelin throw and shot put. वाह क्या बात है. अब अगर क्रिकेट की बात करते हैं तो अगर इनके इनके कैप्टन ने बोला है कि यहाँ पे बॉल डालो तो इनका बॉलिंग बहुत अच्छा होता था, मतलब व्हेनेवर ही हैज बीन गिवन अ प्लान टू डू समथिंग देन एज पर प्लान ही विल बी एबल टू डू इट. राइट शैलेश जी? राइट. हाँ, एज इनको प्लानिंग कहीं से मिला ना तो ये अच्छा काम कर लेंगे, अगर इस तरह के एंडेट. थैंक यू दारू. हां कौन है? मॉकलाई उदय मन वर्षा जी. दिस इज नैरो नैरो लेटर स्पेसिंग, नैरो रेस्टलेस सिटिंग एट वन प्लेस. नैरो लेटर स्पेसिंग है क्या? स्क्वीज्ड थोड़ा सा है. नहीं नहीं, इनकंसिस्टेंट है. लेटर स्पेसिंग ना छोटा बड़ा होता है, कहीं पे छोटा है कहीं पे ज्यादा है, कहीं पे कम है कहीं पे ज्यादा है. जैसे अभी देखो यहाँ पे अगर देखोगे तो एन और डी के बीच में गैप आ गया, ओ और डी के बीच में थोड़ा सा ज्यादा गैप आ गया, है ना, यहाँ पे ए और आर के बीच में ज्यादा गैप आ गया. तो अटेंस इज वेरी क्लोज, अटेंस इज वेरी वाइड, इनकंसिस्टेंट है लेटर स्पेसिंग. ओके, तो अभी लाइन स्पेसिंग क्या क्या दर्शाता है इनका? लाइन स्पेसिंग क्या दर्शाता है? अंजलि पढ़ के आओ प्लीज, पढ़ के आओ, पढ़ के आओ, पढ़ के आओ. कौन सा लाइन स्पेसिंग है ये? स्ट्रीट स्मार्ट है सर. स्ट्रीट स्मार्ट लाइन स्पेसिंग है. तो कोई एनालिसिस करेगा जो नया, जिसने अब तक नहीं किया, हाथ पर नहीं आजमाया, वो एनालिसिस करके बताएगा कि क्या क्या करते रहेंगे ये? एनीवन हु हैज नॉट स्पोकन अप टिल नाउ? 48 लोगों में से डायरेक्टली बोलो क्या करते रहेंगे, ओनली अबाउट दी स्ट्रीट स्मार्ट लाइन स्पेसिंग.
क्या क्या करते रहेंगे वो, व्हाट ही मस्ट बी डूइंग सर? इसमें कहीं कहीं एंटेंगल्ड है. हाँ, एक जगह पे एंटेंगल दिख रहा है. Later, और क्या दिख रहा है? एक तो दिखा मेरे को, एक जगह पे दो तीन जगह है सर. नहीं, ये सर, एक तो गोइंग और going, दो लाइंस ना. हाँ, दो लाइंस पे है ना, बाकी जगह पे नहीं है, बराबर ना? नहीं सर, एक डे में भी है. लाइफ वन डे एट अ टाइम. देखो ये एक हो गया, फिर ये दूसरा हो गया. वन सर, सेकंड लास्ट, सेकंड लास्ट एंड लास्ट लाइन में महालक्ष्मी जी, कैन यू कीप योर सेल्फ ऑन म्यूट प्लीज, काफी नॉइज है आपका पीछे. ठीक है, यस गाइज, अगेन महालक्ष्मी जी, आपके पीछे काफी नॉइज है, तो जस्ट देखिए अगर नॉइज आ रहा है तो प्लीज कीप योर सेल्फ ऑन म्यूट. ओके, क्या एनालिसिस हो रहा है आपका? स्ट्रीट स्मार्ट ज्यादा है और कहीं कहीं पे एंटेंगल्ड है, है ना? हाँ, देखो मतलब एंटेंगल का परसेंटेज निकालेंगे तो कितना आता है? अप्रोक्सीमेटली बोल सकेंगे 20% एंटेंगलमेंट है और बाकी अप्रोक्सीमेटली 20-30% है. 30% है, यस. तो यहाँ पे एक हो जाता है, यहाँ पे दूसरा हो जाता है, और कहाँ पे है एक नीचे नेटवर्क, तीसरा, चौथा, नहीं नहीं 40% चला जाएगा. टोटल नंबर ऑफ लाइन 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 30% के आसपास चला जाता है. थोड़ा बहुत कंफ्यूजन रहता है सर इनको. तो ये जो है एंटेंगलमेंट होने की वजह से इनकी क्या हो जाएगा इसमें, इनके लाइफ में नाउ व्हाट विल हैपन? थोड़ा कंफ्यूजन होगा सर. हेलो सर, प्लानिंग विल बी लेस इसमें इनकी. ऐसे मत बोलो ना, इनको अगर बोलेंगे तो क्या वो हाँ बोलना चाहिए ना उन्होंने. टाइम मैनेजमेंट, अगर वो आप बोलोगे टाइम टू टू पीपल, वो बोलेंगे ना, है ना? ही विल गिव टाइम टू टू पीपल एट द सेम टाइम. आई मीन ओवर बर्डन मीटिंग, मीटिंग के लिए टाइम फॉर टू टू पीपल ऑन द सेम टाइम काइंड ऑफ. ओके, मिसेस बॉस एंड ऑल एट द सेम टाइम, ही ऑफन मिसेस देयर ट्रेन. ओके, इस टाइमिंग्स विल ओवरलैप. इसमें मजा नहीं है एनालिसिस में. ओके, इसमें मैं कुछ थोड़ा सा अच्छा एग्जांपल देके बताऊं, है ना? यस शैली जी, आपने आपको क्या क्या इन्होंने जो अभी जितनी सारी चीजें बोली है स्टूडेंट्स ने, उसमें से क्या क्या लागू होता है आपके लिए? नहीं, टाइम ओवरलैप भी होता है. इनफैक्ट आई एम वेरी पर्टिकुलर अबाउट माय टाइमिंग, बट यस समटाइम्स आई एम कंफ्यूज. ट्राई, wait vandana, let him speak. Yeah, sometimes I am confused. Hello, sir. And then somebody said that I miss my train, but I don't miss my train, usually I am late. Latif, agar 10 baje ka time rahega to main 10 10 sawa 10, like I like to reach most of the time I reach places late, 10 to 15 minutes late. Matlab wo mera planning hi rehta hai ki 10 ka time mein to 10:15 ko pahunchna hai. Correct. ये तो सब लोगों ने कर लिया ना एनालिसिस. देखो आप ऐसे बोरिंग एनालिसिस मत करो, थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाओ. अभी दो चार लोगों ने यही एक ही बात की, वाओ ऑफिस आप भी वही बात करोगे तो क्या मजा है. ट्राई टू बी यू नो सर, कैन आई ऐड समथिंग? या प्लीज प्लीज गो अहेड. हेलो, या सर, दो ही ट्राइज टू प्लान इन अ एफिशिएंट मैनर द वर्क फॉर हिज डे, और कभी अगर कोई प्लानिंग इनकी मिस भी होती है तो ये एडजस्ट कर लेते हैं. ही ट्राइज एंड एडजस्ट्स प्लानिंग अकॉर्डिंगली. तो इनको ऐसा बोल सकते हैं कि म्यूट பண்ணுமா, அன்மியூட் பண்ணுமா பேசறதுக்கு? अभी यार मतलब अपना वो किंडरगार्टन के जो बच्चे हैं ना, उनसे भी गए गुजरे क्या, वो भी अनम्यूट करके यू नो बात करते रहते हैं व्हेन दे आर नॉट सपोज्ड टू. ठीक है सर, देयर वाज सम नेटवर्क इश्यूज एक्चुअली. नो, नॉट अबाउट यू, अबाउट द अदर पीपल. नो, दे आर डूइंग सच थिंग, सो they're discussing their family matters and they are on mute, not an issue.
So now what can be the possibility over here is ये कभी भी इनको जो सडन कॉल्स आते हैं ना सडन कॉल्स उसको भी ये एंटरटेन करके वो काम करने की कोशिश करते हैं. कई बार इनके प्लानिंग के अलावा काफी सारे काम इनके पास आते हैं वो भी उसको वो एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं. लॉट ऑफ टाइम ही ट्राइज टू स्क्वीज इन लॉट ऑफ थिंग्स विच आर नॉट प्लान. तो काफी सारी अनप्लान चीजें भी कर लेते हैं. Am I right or wrong? Yes. चले जी. Right. हाँ तो देखो आप सब लोगों ने बोला कि प्लानिंग खराब है तो इन्होंने बोल दिया नहीं. अब मैं बोल रहा हूँ कि जो प्लान नहीं वो भी ये चीज करते हैं वो क्या बोल रहे हैं. हाँ हाँ क्या फर्क है दोनों में. यार आई वुड लाइक टू ऐड लाइक आई प्लान माय डे इन सच अ वे दैट एवरी डे मॉर्निंग आई अटेंड द व्हाटएवर आई हैव प्लान फॉर द डे एंड पोस्ट लंच आई कीप माय सेल्फ फ्री एटलीस्ट फॉर एन आवर टू अकोमोडेट द सडन थिंग्स सो दैट आई कुड अकोमोडेट द सडन रिक्वायरमेंट बिकॉज However you plan your day, but there are sudden requirements or upcoming requirements are always there in your work. So I try to accommodate that also and keep myself free within these 8 to 9 hours in office. Correct. So aap karte kya ho? I am head HR, like CHRO of the company. Ah, okay. ठीक है. तो देखो दोनों का meaning same ही होता है जो हमने analysis किया. Yeah. लेकिन आप words कौन से use कर रहे हो? उस पे बहुत मैटर करता है कि सामने वाला हाँ बोलेगा कि ना बोलेगा है ना. तो मैं अगर आप बोलोगे कि अनप्लान्ड रहते हो तो आदमी ना बोलने के चांसेस ज्यादा है. उसके अलावा इसमें क्या दिखता है, इसमें दिखता है कि इंसान दूसरी चीजों को भी एडजस्ट कर लेता है ना. अचानक से कोई बोलेगा कि मैं आसाम मतलब सडन प्लानिंग अनप्लान्ड थिंग्स ही इज एबल टू एडजस्ट दोस थिंग्स समझे आप. तो दिस पर्सन विल बी एडजस्टिंग थिंग्स विच आर नॉट प्लान. तो ऐसे बोलेंगे तो दिस पर्सन विल से यस हाँ बोलने की संभावना बढ़ जाती है. ओके सर ये ऑल ऑफ सडन चीजें जो आ रही हैं वो किस किस कॉम्बिनेशन से आ रही हैं. जैसे ये एंटेंगल्ड लाइन स्पेसिंग एंटेंगल्ड लाइन स्पेसिंग और स्विच स्मार्ट लाइन स्पेसिंग ये लोग ना स्क्वीज करते हैं चीजों को. जो अभी समझो ये जा रहे उनका शेड्यूल है कि उन्होंने खुद नहीं जाना चाहिए और उसकी बीवी बोल देती है इनका अचानक कि चलो मैं भी आती हूँ मुझको चौराहे तक छोड़ दो. तो वो बोलते चलो ठीक है आ जाओ. फिर वो उसको एडजस्ट करते हैं उसको वो चौक में छोड़ के फिर ऑफिस जाते हैं तो ऑफिस 10 मिनट लेट हो जाते हैं है ना. तो यूजुअली उनका प्लान था कि ऑफिस टाइम पे पहुंचेंगे लेकिन क्या हो गया उसने किसी और चीज को एक्सेप्ट कर दिया एडजस्ट कर दिया तो उसके कारण उनका जो काम है थोड़ा आगे पीछे हो सकता है. तो अमीन जी ऐसा होता है. चले जी सॉरी क्या 90% टाइम होता ही है नॉट ओनली लाइक फैमिली मेंबर्स कोई फ्रेंड मिल गया या कोई जान पहचान वाला मिल गया तो उनको ये एडजस्ट करते हैं क्योंकि एडजस्टमेंट है ना यहाँ पे. जो देखो अभी उन्होंने 90% बोला है समझ रहे बात को कि आपका जो एनालिसिस है वो जितना उससे रिलेट करेगा इंसान के व्यवहार को उतना वो उसको हाँ बोलेगा. तो जो आपने सीखा वो ब्लंट लैंग्वेज में सीखा है कितना डायरेक्ट बोल सकते ऐसा सीखा. लेकिन जब आप खुद एनालिसिस करोगे तो आपको ये बात का ध्यान रखना चाहिए कि सामने वाले ने आपके एनालिसिस को हाँ बोलना भी जरूरी है. अगर वो आपके एनालिसिस को हाँ नहीं बोलेगा तो एज अ ग्राफोलॉजिस्ट आपको काम नहीं मिलेगा. आपको एज अ ग्राफोलॉजिस्ट आपकी जो वैल्यू वो कम हो जाएगी. बहुत एग्रीड एवरीवन राइट. यस सर. तो इसमें स्ट्रीट स्मार्ट कहां से पता चल रहा है. आपने पढ़ाई की है क्या ये चैप्टर लाइन स्पेसिंग का. यस सर पूरा कंप्लीट नहीं किया उसमें दिया हुआ सर आई गो थ्रू इट अगेन. हां हां आप गो थ्रू करके आएंगे ना तो ये क्वेश्चन नहीं आएंगे. मैं हर इसमें क्या करेंगे हम लोग एवरी अदर सेमिनार वी विल अनाउंस कि अभी नेक्स्ट में क्या पढ़ने वाले. तो वो पढ़ के आओ उतना पार्ट तो आपको समझेगा कि ये डिस्कशन क्या चल रहा है. इसलिए मैं भी आगे पीछे नहीं जा रहा हूँ. मैं भी लाइन स्पेसिंग वर्ड स्पेसिंग लेटर स्पेसिंग और जोन के बारे में ही बात कर रहा हूँ बिकॉज आई डोंट ऑल्सो वॉन्ट अदर पीपल टू गेट कंफ्यूज टूडे. ओके सर. यस प्लीज हमें बता दीजिएगा कि अगला टॉपिक कौन सा होगा. तो सर वी विल जस्ट आज अनाउंस करेंगे ना उसको. आज अनाउंस करेंगे उसको. थैंक यू. आज बताएंगे ठीक है. ओके दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल सैंपल बिकॉज ऑफ द ब्राइटनेस. ओके तो ये सैंपल भेजा है मानसी देशपांडे. आप मानसी आपका खुद का है सर मेरा. चलो थैंक यू वेरी मच. क्या होता है खुद का सैंपल भेजने के बाद इट्स इजी फॉर अस टू डू द एनालिसिस. ओके इन्होंने कुछ इंप्रूवमेंट करने की कोशिश की है क्या. हैंडराइटिंग चेंज किया क्या इतने में. नहीं सर बस वो टी टी का ट्राई किया है. अच्छा ठीक है टी क्रॉस बार. ओके सभी लोग देख लो ये सैंपल है.
आप zones और spacing के बारे में discussion करो. Word spacing के बारे में क्या बात करेंगे आप? Word spacing किस तरह का है? Wide है. Okay, wide word spacing है. तो analysis में क्या बोलेंगे इसके? इसके analysis में क्या हो जाएगा? Wide है. तो या वाइड है, अग्रीड है, मुझको भी वाइड है, बिकॉज किन किन को नहीं समझा वाइड वर्ड स्पेसिंग है, किस किस को नहीं समझा, बाय एनी चांस नहीं समझा ऐसे कोई लोग? वाइड स्पेसिंग मतलब दे लव टू वर्क इन आइसोलेटेड कंडीशंस, दे मे नॉट वर्क एज अ टीम प्लेयर. अकेला रहना अच्छा लगता है, अकेले काम करना अच्छा लगता है, है ना? तो ऐसा नहीं बोलेंगे कि दे मे नॉट वर्क एज अ टीम प्लेयर, उनको बोलेंगे कि यू लाइक टू वर्क अलोन. अलोन क्योंकि जितना नेगेटिव अवॉइड कर सकते हैं ना एनालिसिस में वर्ड्स, उतने अवॉइड करने अपने. तो इसमें पॉजिटिव एनालिसिस कैसे हो जाएगा कि दिस पर्सन लाइक्स टू वर्क अलोन. तो आप बोलोगे कि जब आप अकेले काम करते हो तो अच्छा काम करते हो. देखो मैंने इनडायरेक्टली क्या बोल दिया कि ग्रुप में काम करोगे तो उतना अच्छा काम नहीं कर पाओगे. समझे बात को? दोनों चीजें एक ही है, बट अवॉइड नेगेटिव वर्ड्स. ओके, व्हाट एल्स? अच्छा, किसको समझा किसको नहीं समझा ये वर्ड स्पेसिंग, जिन जिन लोगों ने पढ़ाई की है उनके बारे में बात कर रहा हूं मैं, कि समझा सभी को कीवर्ड स्पेसिंग कहां से आया ये? यस सर. सो मोर देन टू एज, इफ यू कैन अकोमोडेट मोर देन टू और थ्री एज देन इट्स अ वाइड लेटर वर्ड स्पेसिंग. ये इसका हाइट, नॉट अबाउट द विड्थ वी आर टॉकिंग. ओके, नॉट अबाउट द विड्थ वी आर, देखो 2a ऑफ द हाइट ऑफ द, ये हो गया हाइट, ऐसा हो गया हाइट. समझ रहे बात को? तो वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द विड्थ. That is the confusion lot of people will have. We always talk about the height in terms of twice of it. So, यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो इसके height से दो से multiply करेंगे तो 2.5 आएगा ये, है ना? It will be absorbing 2.5. So, this is a wide word space handwriting. So, analysis जो है वो हो गया, आपने किया भी. मानसिक क्या कहना आपका analysis के बारे में? सही है? सही है सर. आई लाइक टू वर्क अलोन, मतलब अगर कोई बहुत ज्यादा नैगिंग कर रहा है तो आई वोंट लाइक टू, मतलब मेरा काम इतना अच्छा नहीं होता है, थोड़ा स्पेस दिया तो आई विल डू व्हाट इज रिक्वायर्ड ऑफ मी. करेक्ट. कोई बाजू में आके बैठा है तो काम ही नहीं होता है. काइंड ऑफ सर, कंसंट्रेशन नहीं आता फिर. अगर उसने कॉन्स्टेंटली देखना चालू किया क्या काम कर रहे हो तो वो तो गया काम से, नो इट्स इम्पॉसिबल फॉर यू टू परफॉर्म. राइट राइट सर. Sir, I would like to add another thing to this, that she might also be choosy about what kind of people to mix with. Her insaan se nahi mix karengi, she'll be choosy about people as friends or maybe people around her. Wo Vandana, ye mix hi nahi hoti hai, ye to apna distance maintain karke rakhti hai. Haan, distance maintain karti hai. Yeah, she doesn't mix at all. She has her own aura ki itne mein iske andar nahi aana tumne. Okay, there is exactly a rule. Yes. इसके अंदर कदम नहीं. हाँ ठीक है ना, यू आर माय गुड फ्रेंड, आई एम योर गुड फ्रेंड, द डिस्टेंस इज मेंटेन. द मोमेंट समबडी ट्राइज टू बी टू क्लोज टू हर शी विल बी अनकंफर्टेबल. यस राइट. तो नो, ऐसा जो आपने बोला वो मिक्स होने, मतलब यहाँ जहाँ पे भी वर्ड स्पेसिंग ज्यादा आ जाएगा मिक्स होने की इच्छा खत्म हो जाती है. ओके, अननेसेसरीली दे डोंट गिव एडवाइस टू पीपल सर. वैसे अभी देखो एडवाइस का और इसका क्या संबंध, एडवाइस का और वर्ड स्पेसिंग का क्या संबंध, ये कहां से संबंध आ गया और हमने ये कब पढ़ाया? सर इसमें ऐसा वर्ड स्पेसिंग का उसका संबंध होना चाहिए ना. थी वी आर लर्निंग साइंस राइट, लॉजिक से बात करेंगे ना हम लोग. लॉजिक दो तो मैं भी मान जाऊं या बाकी लोग भी मान जाएंगे, लेकिन बिना लॉजिक की बात करेंगे तो नहीं चलेगा, नोबडी विल एक्सेप्ट. तो ये चलो वर्ड स्पेसिंग के बारे में हो गया. अब इनका लाइन स्पेसिंग के बारे में क्या कहना है आपको? लाइन स्पेसिंग वो किस तरह का लाइन स्पेसिंग? मोस्टली एवरेज. एवरेज है सर. ओके, एक एक का कहना एवरेज है. एनीबडी फॉर एंटैंगलमेंट? थैंक यू दिनेश जी. ओके, तो
कहीं कहीं पे एंटेंगलमेंट है ऐसा कहना है. कहाँ पे दिखा लोगों एंटेंगलमेंट? लेट मी शेयर सेकंड लाइन. ये सेकंड लाइन सर. इंजीनियरिंग और स्टार्ट एज और उसके बीच कंप्यूटर इंजीनियरिंग एंड स्टार्ट यार प्लीज बच्चे मतलब क्या बोलो आपको यार. प्लीज कीप योरसेल्फ ऑन म्यूट इफ यू आर नॉट स्पीकिंग. मैं चाहता हूँ कि कन्वर्सेशन हो, नहीं तो फिर मैं सबको म्यूट पे रखूंगा तो क्या होगा, मैं अकेले ही बात करूंगा ना, आप सीख नहीं पाओगे उतना. आई वॉन्ट यू गाइस टू ट्राई. ठीक है, एक जगह पे है एंटेंगलमेंट, यहाँ पे आ गया. और कहाँ पे आ रहा है? दिस फिफ्थ लाइन. ये पे यहाँ पे भी आ रहा है थोड़ा सा. इधर दो जगह है शायद. और उसके बाजू में भी सेम वर्ड में इंजीनियरिंग. सेम वर्ड सेकंड लाइन में पेंटिंग में भी है सर. सेकंड थर्ड लाइन पेंटिंग में है. ये देखो नहीं हमने कर लिया यहाँ पे एंटेंगलमेंट हो गया तो बात खत्म हो गया. वी विल नॉट लुक अहेड है ना. एक जगह पे हो गया मतलब आ गया. ओके ऑलमोस्ट इनका जो 100 लाइन स्पेसिंग जो जाएगा वो जाएगा स्ट्रीट स्मार्ट और एंटेंगलमेंट. तो एंटेंगलमेंट का रेशियो कम है, एंटेंगलमेंट बहुत कम है सर. हाँ तो स्ट्रीट स्मार्ट से ज्यादा है तो वो ज्यादा बात करेंगे. तो इनका हाँ इनका ये बात करेंगे कैसे क्या करते हो आप मानसी? व्हाट डू यू डू सर? आई एम अ फर्मवेयर डेवलपर. Which developer? Electronics engineer. Which developer? Firmware, sir. Firmware embedded. Developer. Yes. Okay. ये काम करते हो full time है ना? Right? Yes. Yes. So, she has a habit of checking her phone on regular basis. Right? Right, sir. काम करते समय वो make sure करते हैं कि कोई भी notification miss ना हो. और शी विल पिक अप द फोन, शी विल रिप्लाई एंड शी विल अगेन गो बैक टू द वर्क. तो ये एक एटीट्यूड ये आ जाएगा उनका बिकॉज शी वर्क्स ऑन द कंप्यूटर. ओके वो मैं रेफरेंस देख के बात कर रहा हूँ. दूसरा शी ऑल्सो रीड्स अबाउट हर फेवरेट स्टफ व्हाइल डूइंग द वर्क. राइट कह सकते हैं सर. मतलब काम ज्यादा नहीं है तो हाँ ऑफकोर्स काम चल रहा है देन It's like you take 5 minutes of break, 20 minutes of break, you read and then again come back. No, बार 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 होते रहता है. जो भी फिर रहता है, I don't know. You, बराबर ना? कुछ ना कुछ, there will be, see, अगर आपका handwriting इस तरह का है, इसका मतलब आपके काम के दौरान आप कुछ तो भी ऐसा चीज करने वाले जो इससे related नहीं है. तो हाँ सर. आपको बताना पड़ेगा. हाँ सर. The phone I check and sometimes maybe आजू बाजू के लोग से थोड़ा बात करके आती. Correct. वो जो है वो डिस्टर्बेंसेस आते रहेंगे सीधे काम में बिकॉज यू आर मिक्सिंग टू एक्टिविटीज. तो किसी एक चीज के ऊपर ज्यादा देर फोकस रहना आपके लिए मुश्किल है. आप सीरियल भी देखोगे ना तो हो सकता है अपना फोन चेक करोगे बीच बीच में. मूवीज देखते समय अपना फोन चेक कर लेना, कुछ गेम खेल लेना, किसी को रिप्लाई कर देना, वो सब चीजें यू विल मिक्स इट अप. इट विल बी नेवर अ सिंगल एक्टिविटी. एम आई राइट और रॉन्ग? यस सर. ओके क्या क्या करते हो ऐसे इसके अलावा? सर एज इन मिक्सिंग ऑफ एक्टिविटीज. वो एक्टिविटी के बीच में अगर काम कर रहे हो तो इस तरह के डिस्टरबेंसेस क्रिएट हो सकते हैं आपके काम में? सर मोस्टली तो फोन ही चेक करती हूँ मैं, या फिर मे बी किसी और का कुछ अगर किसी ने पूछ लिया तो आई विल रिप्लाई हिम. मोस्टली तो वही होता है कि आजू बाजू के लोग ही मोस्टली पूछते रहते हैं फॉर सम डाउट्स. अच्छा तो यू वर्क ऑन कंप्यूटर ऑल द टाइम बराबर है? Yes, sir. Most of the time. Okay, great. तो आप सब लोगों से क्वेश्चन ये है, is it good for her to work on computers or is it bad for her to work on computers? According to all of you. Not advisable. What about others? Only thing, good or bad में बताओ. मतलब according to the handwriting, this is good or is it bad? Bad. Sir, bad. Not good. अरे इतना पैसा कमा रही हो उसमें से यार तुम बोल रहे हो नॉट गुड नॉट गुड. इट्स गुड. शी लाइक्स टू वर्क अलोन राइट? शी लाइक्स टू बी आइसोलेटेड. सो कंप्यूटर गिव्स अस द अपॉर्चुनिटी. कंप्यूटर पे बैठ गए तो आप वैसे आइसोलेट हो जाते हो. आप अकेले काम करोगे ऑल ऑफ यू. अरे कोई सी इंसान को अकेले काम करने की इच्छा है, अकेला कंफर्टेबल है कोई इंसान तो अच्छा है ना. वो कंप्यूटर पे काम कर रहे तो अच्छा काम कर पाएगा ना वो. राइट और रॉन्ग? Yes, yes, good. It's good. अकेला इसमें she should work on
आइसोलेटेड मॉड्यूल्स, yes. इसको किसी और के साथ कम्युनिकेशन करके मॉड्यूल नहीं ये करना चाहिए काम. इसका जो काम होना चाहिए कैसे होना चाहिए, इससे चालू हो रहा है इससे ही खत्म हो रहा है. जहां पे इसका बहुत ज्यादा इंटरेक्शन हो जाएगा टीम के साथ, जिसे वहां पे ऑटोमेटिकली द क्वालिटी ऑफ वर्क विल गो डाउन. राइट मंसी? राइट सर. तो आपका क्या इंडिविजुअल मॉड्यूल्स पे काम चलता है अभी, खुद का एक अलग से मॉड्यूल? सर मोस्टली तो इंडिविजुअल पे ही चलता है, बट अभी आई हैव न्यू मेंबर्स इन माय टीम, सो आई हैव टू मोस्टली गाइड देम, क्योंकि आई हैव बीन देयर. गाइडिंग इज ओके, बट योर वर्क विल बी लाइक योर ओन मॉड्यूल आपका जितना काम. यस सर. यस सर. ठीक है. एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस गाइस? कुछ है, कुछ और पूछना है आपको? सर जोन वाइज. व्हिच वाइज? जोन. जोन. हाँ जोन. या थैंक यू थैंक यू. जोन कौन सा है? कौन सा लोअर जोन? जोन वाइज थ्री जोन. लोअर के साथ मिडल भी है सर. मिडल भी है. मिडल अपर और लोअर. वर्षा जी वेरी नाइस ऑब्जर्वेशन. और कोई है? कैन आई सी सर? ऑल थ्री जोन्स एक्टिव. Dominant all, lower zone. Awesome, Goro. Very nice. Good observation. Very good. All three zones are very, very active. Are very active. Yeah. Yes. Likes to read books, intelligent, likes to communicate, likes to dress up, and likes to roam around as well. All the three zones are equally active. Equally. Yes or yes. No? Manish? Very and, right, sir. All of it is true. Yeah. All the three zones are equally active. घूमना फिरना भी अच्छा लगता है, खाना पीना भी अच्छा लगता है, और पढ़ने को भी अच्छा लगता है. जी सर बिल्कुल. वेरी क्लियर विद द कम्युनिकेशन. हां वेरी क्लियर. लॉट ऑफ क्लैरिटी. लॉट ऑफ क्लैरिटी. शी नोस व्हाट शी वांट्स. हां अब इनकी जो मम्मी है, ठीक है, इनकी मम्मी ने हमेशा इनको बोला है कि बेटा कोई भी काम करो तो ध्यान से करना है. कभी okay. कभी भी अपना ध्यान इधर-उधर नहीं रखना है. अपना काम खत्म होने तक यू शुड बी फोकस्ड. यस और नो? ट्रू सर. वो कहां से पता चलेगा अभी थोड़ा सा? बेसलाइन. इनका जो बेसलाइन है ना, फॉर दोज हु हैव नॉट स्टडीड इट सॉरी, बट हां इनका जो स्ट्रेटेजिक बेसलाइन है, स्ट्रेट अगर पढ़ोगे तो आपको दिखेगा. सो बिकॉज़ ऑफ द स्ट्रेटेजिक बेसलाइन दिस पर्सन विल बी फोकस्ड अबाउट देयर वर्क. तो जब भी काम करेंगे वो रिजल्ट के बारे में फोकस रहेंगे. काम करते समय थोड़ा सा इधर-उधर हो रहा है, बट दे ऑलवेज बी फोकस्ड अबाउट व्हाट रिजल्ट दे आर गोइंग टू ब्रिंग आउट. ओके sir, even so, spacing so, is average. Which spacing? Word spacing. Varsha ji, aap letter pe aa gaye. Hum log ko padhai kar lete hain. Letter spacing. Letter spacing. Ha, letter spacing is also is kind of, you know. She has enough time for herself. Yeah. She takes some time spacing, for herself. या लेटर स्पेसिंग जो है थोड़ा सा एवरेज है, वाइड नहीं लेकिन एवरेज है. ठीक है. सो या शी विल एट टाइम सैक्रिफाइसेस. कभी कभी दूसरों को समय देती, कभी कभी वो नहीं दे पाती. दोनों चीजें राइट. तो हॉस्पिटल में देखने जाते हो लोगों को कभी कभार? सो समटाइम्स नॉट ऑलवेज. 50% ऑफ द टाइम? यस सर. ओके. तो आप में से जो लोग हॉस्पिटल में लोगों को देखने नहीं जाते ना 100% ऑफ द टाइम, उनका होता है वाइड वर्सेस वाइड लेटर स्पेसिंग. ओके ऑलवेज रिमेंबर. आप सब लोग जो हॉस्पिटल, अभी कोरोना की बात नहीं कर रहा, उसके पहले की बात कर रहा हूं, तो वो सब लोग जो कोरोना के पहले हॉस्पिटल नहीं गए दोस्तों को देखने के लिए कभी भी, यू नो 90% ऑफ द टाइम नहीं गए या 60-70% ऑफ द टाइम नहीं गए, उनका लेटर स्पेसिंग जो है वो वाइड हो जाता है, वाइड रहता है. ओके एवरेज वाले जो है 50% रहता है, और उससे अगर ज्यादा है तो फिर वो आदमी बहुत ही ज्यादा सैक्रिफाइसिंग हो जाता है टाइम के बारे में. ओके सो चलो लेट्स गो टू द नेक्स्ट सैंपल. ओके दिस विल बी द लास्ट सैंपल जो भी हम देखेंगे. ये सब ऐसे सैंपल हम लोग नहीं एनालिसिस करेंगे. ठीक है. हम लोग सभी कभी भी जो एनालिसिस करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ इस तरह के सैंपल जो ब्लैंक पेपर पे आए हुए, इसका सिग्नेचर कहाँ पे? Without signature also we will not analyze. सर पिछले इस पे ये मेरा ही है सर. अच्छा आपका ये क्या? हाँ. ओ अरे बहुत वर्क को लिखे है तो देखा आपने सबने? वर्क को लिख kind of सामने सामने. अच्छा ये this is good. सर मेरा सन का है, जरा देखो ना. देख लिया अभी next करें.
sir. Just kidding. Rajesh Kumar Singh. ये आपका है क्या राजेश जी? ओके, क्या लग रहा है आपको इसके इनके हैंडराइटिंग से, कोई बता पाएगा? विच जोन इज डोमिनेंट नाउ? मिडल. मिडल मिडल जोन विल बी डोमिनेंट इन हिज हैंडराइटिंग. तो ओके राजेश सिंह जी, आप क्या करते हो? राजेश जी क्या करते हो आप? व्हाट डू यू डू? चलो ये नहीं है अवेलेबल, सो वी विल नॉट एनालाइज दिस. विल गो सर, मेरा सन का करो ना, मेरा है एक आया. वर्षा जी देखो ऐसे नहीं करेंगे, देखो आप 50 लोग हैं. अच्छा. जो आएगा सीरीज से वो ऐसा करेंगे ना, जब आप सबका होगा ऐसा किसी का नहीं करने वाले नहीं, लेकिन अगर एक को रिक्वेस्ट, एक का रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेंगे तो 50 का करना पड़ेगा, नहीं तो इनजस्टिस हो जाएगा. ओके, तो हम लोग क्या करेंगे सभी का जैसे जैसे आएगा सीरीज में. देखो अंजलि का है, चट्टोपाध्याय करेंगे सबका, लेकिन इनका कौन सा जोन डोमिनेंट लग रहा है आप लोग सब लोगों को? विच जोन? मिडिल जोन. मिडिल जोन इज मोर डोमिनेंट. वेरी ट्रू, मिडिल जोन ज्यादा डोमिनेंट है. यस सर, मिडिल जोन. सर लोअर जोन भी है डोमिनेंट तो? नहीं, लोअर जोन इतना प्रोमिनेंट नहीं है ना. प्रोमिनेंट हाँ, अगर आप इससे, अगर ये लोअर जोन जो है वो और नीचे जाएगा इसके, तो 2-3 times अगर नीचे चला जाए, 3 times, 2.5 times, उस समय पे वो डोमिनेंट हो जाएगा. अभी तो मिडिल जोन भी गेटिंग मोर फुटेज इन दिस सैंपल. ओवरऑल देखोगे तो देखो यहाँ पे ऑलमोस्ट इक्वल हो गया. देखो ये वाई और वाई का साइज, वाई के अपर जोन, ये मिडिल जोन का साइज और ये लूप का साइज ऑलमोस्ट इक्वल हो गया है ना. यहाँ पे 1.5 टाइम्स के आसपास हो गया, तो ये 2.5 हो जाएगा या 3 times हो गया, तो फिर वो डोमिनेंट हो जाता है. फिर वो उसका जो एग्जीबिशन है उसके ज्यादा वैल्यू चला जाता है. तो इनका तो मिडल ही ज्यादा है अभी इस मोमेंट पे. और यस, मिडल जोन इज मोर एक्टिव और जो अपर जोन है वो भी अच्छा है कहीं कहीं पे, जैसे ना थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट है. जैसे व्हेनेवर में एच का हाइट बड़ा है, फिर द में छोटा है, ठीक है. यूजुअली में एल जो है थोड़ा सा ऊपर जाते हैं, हाउ में थोड़ा सा ऊपर गया है, बी में थोड़ा सा ऊपर गया है, लड़ में हल्का सा है, तो एट टाइम्स ये ऊपर है. देखो एच में वापस ये छोटा हो गया, एक एच ए के बाजू में, तो इनकंसिस्टेंट है. So at times she will talk very intelligent, at times she will miss the point entirely. Barabar na Anjali, are you there? Yes sir. So at times she, you will find, arey bapri, iske to bahut knowledge hai, but arey aise aise sadharan si baat kaise kar di isne, to because of this inconsistent upper zone. The upper zone inconsistent hota hai to aadmi hoshiyar aur na samajh mein wo chalte rehta hai, unka jo journey hai wo. So at times they are very intelligent, at times they are not able to exhibit the similar characters. ठीक है, line spacing अच्छा है, average line spacing में जाएगा maximum time पे, it's like average line spacing. कहीं कहीं पे ये हो जाता है, street smart हो जाता है, लेकिन बाकी जगह पे it's like there is a gap, average gap है दिया हुआ. फिर भी inconsistency ज़्यादा है इनके line spacing में भी. Yeah. इनकंसिस्टेंसी ज्यादा है. आप बताइए किस तरह का हैंडराइटिंग अंजलि? जी सर, बहुत ज्यादा मुड़ी है, बहुत ज्यादा मुड़ी, मतलब हाइट ऑफ मुड़ीनेस पूरा. वेरी ट्रू सर, वेरी ट्रू. बहुत ज्यादा साइज में वेरिएशन है, स्लांट में वेरिएशन है, स्पेसिंग में वेरिएशन है, यू नो. गॉड ब्लेस योर हस्बैंड. एक्चुअली सर आई डू एग्री. हेलो सर, बहुत इनकंसिस्टेंसी ज्यादा है इसमें. सो व्हाट एवर यू विल से इज ट्रू, व्हाट एवर यू विल नॉट से इज आल्सो ट्रू, बट दिस पर्सन इज वेरी सिलेक्टिव अगेन विद व्हाट एवर शी डज, वेरी वेरी सिलेक्टिव, दैट इज बिकॉज़ ऑफ द साइज. ओके सर, व्हाट इज द रीजन ऑफ सिलेक्टिव? साइज, साइज ना जो है ना, इसका साइज देख लो बाकी सब लोग, उनका जो साइज है ना वो काफी छोटा है. तो वो क्या हो जाता है, साइज छोटा होने की वजह से दे आर वेरी, इट्स लाइक क्या बोलते हैं उनको, पर्टिकुलर. हाँ, वो सिलेक्टिव हो जाते हैं, बहुत ध्यान से देखना, बारीकी में देखना, छोटी चीजों को इम्पोर्टेंस देना, वो सब चीजें ना, वो हम आपने सीखा नहीं, इसलिए इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करते, बट डिटेल ओरिएंटेड, डिटेल ओरिएंटेड लोग ना सिलेक्टिव हो जाते हैं बहुत. बराबर ना अंजलि? जी सर, लेकिन सर मुझे अपने ये एस का जानना है, जैसे इट्स
अपर जोन और आज आज नहीं इसका इसका आएगा दिन है ना इसके दिन के दिन एस इंडिविजुअल लेटर्स करेंगे ना हम लोग उस समय पे इसका हम लोग डिस्कस करेंगे या फिर आप ये कर लो वीडियोस देख लो वीडियोस में वी हैव डिस्कस्ड दिस ऑलरेडी ओके सर मूडी वाला जो आपने बोला ना मेरा हैंडराइटिंग भी उसके हिसाब से बहुत चेंज हो जाता है करेक्ट वेरी मूडी डॉक्टर वर्षा हो रही है आपके सन का है डॉक्टर वर्षा जी हाँ देखो आ गया आपका नंबर सर आपका नंबर आ गया नंबर आप पेड़े बांटो अभी मिठाई आपके इधर सर क्यों क्या हो गया सर अरे नंबर मतलब नंबर आ गया ना मतलब सर उसने हाँ आज लग और एक पेज भी डाला है ठीक है देख लेंगे चलो अभी क्या बोल पाएंगे इनके बारे में बहुत एक्शन ओरिएंटेड है बहुत घूमना फिरना पसंद है नो डैशिंग है एक्शन लेने में इंटरेस्ट रखता है काम करने में इंटरेस्ट रखता है वो सब ठीक है अपर जोन जो है छोटा है तो जो है अब जो इसके जो फ्रेंड्स है ना वर्षा जी हेलो हाँ बोलिए हाँ अभी क्या होता है इनके साथ कि एक तो देखो इनका जो साइज है वो ये है क्या बोलते उसको छोटा है ना स्मॉल साइज हैंडराइटिंग तो उसके कारण ना ये कम ओपन कम होते लोगों के साथ ही विल नॉट टॉक टू पीपल मोर और ये टॉकेटिव नहीं है नेचर से बहुत सिलेक्टेड लोगों के साथ ज्यादा बात करते हैं ठीक है पर सर अभी थोड़ा फर्क पड़ा है सिंस इज गॉड इन मेडिकल कॉलेज अभी इज वेरी बोलता है हाँ सिलेक्टेड लोगों से ज्यादा सिलेक्टेड लोगों से ज्यादा बात करता है हर एक से बात नहीं करेगा सिलेक्टेड लोग जो उनके पहचान के जान पहचान न्यू लोग से नहीं बात करेगा 100% नए लोग हाँ अब इसमें क्या है कि इसको ना इसकी जो फिलोसॉफीज है वो बहुत चेंज होती रहती है फिलोसॉफीज ना मतलब आज तेंदुलकर अच्छा लगना कल द्रविड़ अच्छा लगना परसों कोहली अच्छा लगना ये जो फिलोसॉफीज है ना इसमें काफी बदलाव आते रहेगा इनके लाइफ में आर यू गेटिंग इट आपने ऑब्जर्व किया है व्हाट He is very intelligent, sir, but his opinion is becomes fixed. नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ इनका जो ideologies है philosophies है अगर इनके साथ argue करने लग जाओ तो he doesn't argue much. He says कि okay ठीक है मतलब what did you No sir, he is a debate master. अच्छा तो आप देखो अभी यही problem होता है मैं ना मम्मी के सामने ना बच्चे का कभी analysis मत करो ठीक है नहीं नहीं सर school उनका नजरिया जो है वो अलग होता है हम जो बोलना चाहते हैं वो बोले समझ नहीं पाते हैं मैं आपकी बात को छुटला नहीं रहा हूँ वर्षा जी डिबेट मास्टर होना अलग बात है और कई बार दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को क्या बोलते हैं उसको देखो अभी इसका जो जोन है ना वो छोटा है ठीक है इनका जो जोन है अपर जोन है वो छोटा है आर यू गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से अपर जोन इज वेरी वेरी स्मॉल अपर जोन स्मॉल का मतलब ये होता है सिंपली कि दिस पीपल विल How the opinion of other people, you know, ये इधर उसे पढ़ के समझ के मतलब इसका खुद का thought ना होते हुए किसी और के thought को लेके चलते हैं लोग समझ रहे बात को what I'm trying to say these people will always have the thought process of somebody else so people will influence him easily बाकी लोगों की जो ideologies है thought process ये कोई भी एक movie देख लेंगे तो influence हो जाते हैं कोई भी एक कुछ पढ़ लिया तो influence हो जाते हैं किसी किसी दोस्त ने कुछ अच्छा बात बोल दिया तो वहां से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं तो दीज पीपल गेट इन्फ्लुएंस्ड बाय लॉट ऑफ पीपल तो इनको इन्फ्लुएंस करना इजी होता है समझ रहे हैं सभी लोग आप वर्षा जी समझ पा रहे हो आपको या फिर यस यस तो उस पे क्या अनुभव कुछ शेयर कर पाओगे आप इन्फ्लुएंस वो होता है फ्रेंड से ज्यादा हाँ वही किसी मतलब इन्फ्लुएंस होना इजी इनको इन्फ्लुएंस करना इजी होता है बिकॉज their own thought process is not developed enough. Nahi, thought process is developed. He reads a lot and he thinks also a lot. ठीक है फिर वो ये क्या खुद के ही सब्जेक्ट के बारे में ज्यादा पढ़ता है कि दूसरे टॉपिक के बारे में पढ़ता है No, he is an all rounder. In fact, वो मेडिकल से ज्यादा he reads everything. So, इसका ना अपने को ये सिग्नेचर देखना पड़ेगा मे बी सिग्नेचर इज डाइल्यूटिंग द हैंडराइटिंग ओके सर है सिग्नेचर है सर नेक्स्ट पेज में है नेक्स्ट पेज इधर दिख नहीं रहा ना आई एम नॉट एबल टू सी इट नेक्स्ट पेज हां बाद में अब भी लोड किया मैंने ये नहीं सर
ये आपकी बच्ची लास्ट में होगी ये तो सिग्नेचर आपके हैं नील जी ये वाला ये वाला हाँ नीचे हाँ ओके सो इनका क्या है आपके बेटे का अगर बात करें ठीक है ये देखो अपने काम से काम मतलब काम के बाद पढ़ता है आपका जो बेटा इट्स नॉट लाइक दैट ही विल रीड एवरीथिंग व्हाट एवर ही थिंक्स दैट इट इज गोइंग टू बी यूजफुल फॉर हिम दैट इज व्हाट ही इज फोकसिंग ऑन व्हाइल रीडिंग वो अच्छा वो उसका जो आप बात बोल रहे हो ना जो जो भी बात बोल रहे हो वो ऐसा है कि ही ट्राइज टू बेटर हिमसेल्फ बहुत बार उसको ना खुद से थोड़ा खुद को थोड़ा सा और इम्प्रूव करने की इच्छा बहुत रहती है उसके कारण वो जो आप बोले ना बताइए वो सब करेक्टरिस्टिक्स उसके कारण आ रहा है बाकी जो हम बोल रहे हो सब सही है अगर आपका बेटा बात करेगा तो शायद वो सब चीजें क्योंकि माँ का क्या होता है ना कितना भी चाहे ना तो माँ का बेटा जो उसके लिए हीरो होता है तो बहुत मुश्किल है उसका एनालिसिस माँ के सामने करना नहीं सर ये बार ना मैंने उसको बताया नहीं है तो भी उसने एंटेंगल नहीं किया है बट फर्स्ट टाइम इट वाज एंटेंगल बिकॉज़ आपने जब भी पहली बार देखा था प्रीवियस मेरा कहना यही है अभी भी कि ये जो लड़का है वो देखो ये कैसे ना ये क्या बोल सकेंगे इसको हैप्पी गो लकी है शांत है अपना जो काम इसको देंगे वो अच्छे से करेगा है ना वो सब अच्छा है स्ट्रक्चर्ड है कुछ प्रॉब्लम नहीं है पर समझ लो ना कि वो जैसे था ना कि एक इंसान रहता है बिंदास कुछ भी काम करता है कोई भी बड़ा काम ले लेता है कहीं भी चला जाता है तो ऐसी चीजों को ही अवॉइड करेंगे ही विल नॉट अकेला नहीं करेगा हाँ अकेला नहीं करेगा बड़ा काम नहीं करेगा बड़ी चीजों को एक्सेप्ट नहीं करेगा बड़ा रिस्क नहीं उठाएगा है ना आर गेटिंग इट रिस्क उठाएगा बट अकेला नहीं करेगा वही सेम चीज नहीं उठाएगा ना फिर मतलब थोड़ा बड़ी चाहिए उसको हाँ चलो छोड़ो ये अभी तो इसका मतलब ये समझ लो बात को कि ये मोर ऑफ एक्शन ओरिएंटेड पर्सन है लास्ट मोमेंट पे जब कुछ नहीं बचता तो ये इंसान बहुत अच्छा काम करता है समझ रहे बात को व्हेन देयर इज नो ऑप्शन इज अवेलेबल देन ही इज द राइट पर्सन टू गो टू ही विल एग्जीक्यूट थिंग्स वेरी वेल समझ रहे वर्षा जी बराबर लास्ट मोमेंट ज्यादा पड़ता है चलो फाइनली कुछ तो एग्री किया so it's like what is because he's an action oriented person no? so he will jab bhi action lena padega na tab uska performance bahut badh jayega action ke waqt uska performance will be the best the last moment pe cheeze karna last moment pe execute karna last moment pe jana kyunki upper zone nahi hai to planning kam rahega execution zyada rahega to to wo execution mein zyada believe karta hai kaam karne mein zyada believe karta hai theek hai सर इसका भी एक बार एनालिसिस कीजिए सर ये जो बीच में एक गैप एक्स्ट्रा आया है लाइन स्पेसिंग में इट्स मोर ऑफ अ ये तो बताया है ना ये लास्ट टाइम जब लाइन स्पेसिंग बात की तो ये ऐसा है कि ये सवेरे का जब इसका सवेरे से काम चालू करता है ना तो मॉर्निंग से इसका काम चालू हो जाता है मतलब बाकी लोग उठने के रहते तब इसका काम चालू हो जाएगा या फिर मतलब इट्स लाइक ही द मोमेंट ही गेट्स अप ही स्टार्ट्स वर्किंग वर्कआउट करना ये करना जो भी इसका काम आई डोंट नो व्हाट ऑल ही डज बट द मोमेंट ही गेट्स अप ही स्टार्ट्स वर्किंग अपने काम के लिए काम में फोकस रहेगा और उसके बाद जब वो रेडी हो जाता है ऑफिस के लिए तब थोड़ा सा शायद या वो दूसरा काम करने के लिए जब होता है तब थोड़ा सा पेशेंस रखेगा थोड़ा सा गैप लेगा सांस लेगा और फिर फ्रेश माइंड से वापस से नया दूसरा काम चालू करेगा तो दो तरह की एक्टिविटीज में बिजी रहता है एक है उसके काम का एक्टिविटी और दूसरा है उसके बाकी पर्सनल लाइफ का एक्टिविटी तो दोनों की जगह पे वो थोड़ा सा गैप है यस वर्षा जी बोलिए क्या बोल रहे सर वो जल्दी नहीं उठता है बहुत लेट उठता है ठीक है ना तो जैसे उठता है जैसे काम चालू करता है ना द मोमेंट ही गेट्स अप फ्रॉम द मोमेंट ही गेट्स अप ही इज बिजी आर यू गेटिंग इट उसको बूस्ट करना पड़ता है मुझे अरे वो तो काम करता है कि नहीं करता है बताओ सवेरे 8 बजे उठेगा 10 बजे उठेगा काम करता है करता है ना तू आप बूस्ट कर रहे हो नहीं कर रहे हो दैट इज अ डिफरेंट पार्ट हमारा कहना क्या है कि जैसे वो उठता है वो काम करना चालू करता है अब आप उसको आप इंजेक्शन दे रहे हो आप उसके पानी डाल मेरे को क्या करना मेरे को 100 ही देख के बताना ना है ना मेरे को 100 ही देख के बताना जैसे उठ रहा है वैसे काम चालू कर रहा है वो हमको इसमें से दिखा अब वो आप उसके गाली दे के काम करवा रहे हो उसके ऊपर पानी डाल के काम कर रहे हो नहीं गाली नहीं वो तो आपका वो चॉइस है ना वो उसका क्या संबंध है जो मैं बात कर रहा हूँ है ना आर यू पॉइंट मैं बोल सकता हूँ दिनेश आर्य यस प्लीज प्लीज गो अहेड ये इसी हैंडराइटिंग में आई एम नोटिसिंग अ पिक्यूलियर थिंग देर आर लेटर स्पेसिस जो हैं हर काफी वर्ड्स में जो बड़े वर्ड्स हैं उसमें बीच बीच में ब्रेक है जैसे अभी इम्प्रेशनेट लिखा है थर्ड लाइन में देखिए थर्ड लाइन में रखा है थर्ड बॉटम थर्ड
थर्ड फ्रॉम बॉटम इम्पर्सनेट हाँ इसमें क्या जिस तरह से इसमें ब्रेक है पी के बाद एक ERROS NOT ये कई जगह पे इस तरह का इनका ब्रेक है अच्छा तो आप जो कनेक्शन की बारे में बात करो राइट कनेक्शन नहीं है बीच में जैसे अचानक बाकी कनेक्टेड हैं कुछ वर्ड्स में बिल्कुल कनेक्शन नहीं है बीच में हाँ ये जो है ना ये अपने पास हाँ अपने पास एक चैप्टर है इसके लिए उसका नाम कनेक्शन नाम का चैप्टर है ना तो उसमें ये कनेक्शंस को एक्सप्लेन किया गया है कि कनेक्शन का मीनिंग क्या होता है डिसकनेक्शन का मीनिंग क्या होता है और उसका क्या सिग्निफिकेंस है तो इसके लिए एक सेपरेट चैप्टर है कनेक्शन ओके इनकंसिस्टेंट सा काफी काफी डिफरेंट दिखाई दे रहा है नहीं नहीं वो आप अभी समझ नहीं पाओगे क्योंकि आपको कनेक्शन हाँ तो आप ये चैप्टर देख लो वी विल डिस्कस दोस थिंग्स आज तो खाली वी विल बी मोर फोकस्ड अबाउट दी ज़ोन्स एंड द स्पेसिंग ओके ठीक है तो अभी किसी अब तक हमने जो सैंपल किए उसमें से किसी को कुछ डाउट है तो आप बोलिएगा यस यस बोलिए बोलिए महालक्ष्मी हेलो हाँ बोलिए ना हेलो सर हेलो सर यस यस यू आर ऑडिबल प्लीज गो अहेड सर माय हैंड राइटिंग सर नॉट नहीं जितने भी हमने आज डिस्कस किए जितने भी हमने हैंड राइटिंग आज डिस्कस किए उसमें किसी को डाउट है कुछ जो जोन्स का या फिर कैसे देखना चाहिए क्या होना चाहिए क्या एनालिसिस कर सकते हैं उसके बारे में जितने भी हमने किए अभी तो वी विल यू नो सेशन फॉर टुडे यस सर नो एवरीथिंग इज फाइन सर परफेक्ट परफेक्ट या मेरे हिसाब से आप सभी लोगों आज का जो सेशन है उसमें कंट्रीब्यूटिंग था पता चला कैसे देखना क्या है फायदेमंद हुआ या या वेरी मच वेरी नाइस सर थैंक यू सर थैंक्स थैंक्स वेरी वेरी नाइस सर चलो तो अगली बार का टॉपिक ध्यान में रखो अगली बार वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट दी दिस प्लांट प्लांट के बारे में बात करेंगे Next time we will be talking about slant and size. Okay, दो चीजों को discussion करेंगे हम लोग. Slant and size. चलेगा everyone? Yes sir, thanks sir. Yes sir. Great. So next Saturday? Next Saturday, yeah. Next Saturday, be ready with the slants and the zones. Yeah, yeah. Thank you sir. Thank you okay. very much. चलो. Thank you. So Varsha ji, bye bye. Thank you. Yeah, thanks a lot. Yeah, well. Thank you very much sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you, everyone. Good night. Bye-bye.